अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, एम आई ऑडिबल? अस्सलाम वालेकुम. यस यू आर. ओके, सो आई ऑन बिहाफ ऑफ सी एस सी नस्ट वेलकम यू ऑल टू द टेक टॉक नंबर 5, बेसिक्स ऑफ पाइथन. आई एम हेयर एज सेशन मॉडरेटर. आई एम आमना अहमद फ्रॉम बी एस सी 11A एंड आई एम एग्जीक्यूटिव ह्यूमन रिसोर्स एट साइबर सिक्योरिटी क्लब नस्ट. So first of all, this event is by NUST Cyber Security Club. Cyber Security Club is a NUST-based club, not knowing only the threats of the online world, but also know how to stay safe. So this club is very famous for arranging such events. Our motives include to enable a secure environment, empowering people with the latest technological trends, allowing you to know the weakness and setting a basic path for those who want to pursue in the field. Our co-partners for this tech talk is IEEE SEEKS and IEEE WIE SEEKS. IEEE is basically Institute of Electrical and Electronics Engineering. It is NUST chapter of world's most elite student organization and is dedicated to advance the technology innovation and excellence. It's dedicated to promote women engineers to excel in their professional skills and innovation for a better tomorrow. Now coming towards the topic of today's tech talk, that is basics of PyTorch. PyTorch is an open source machine learning library based on the Torch library used for applications such as computer vision and natural language. Primarily, it is developed by Facebook's AI research lab. It's released under the modified BSD license. So I will tell you that why to attend this tech talk, because in modern world with rising automation, the demand of PyTorch developers is high. Also, data is the new gold. Learn PyTorch to build complex data science projects. Also, PyTorch is the basis of many complex deep learning softwares like Tesla, Autopilot, and Uber's Pirate. Coming towards the instructor of this session, we are highly accomplished to have Muhammad Uzair Hatak with us. He is junior AI instructor at AI Launch, research assistant at Sigma and Tuckle Deep Learning Lab, and last but not the least, first AI specialist of Pakistan. Welcome, sir. Also, I will announce for some discipline rules that are expected from the audience. Please don't turn on your mics. Write the questions in the chat and we shall answer you there. We will have a separate question and answer session at the end, so wait for your turn and write the questions in the chat. In case of any issue or query, just raise your hand. Don't turn on your mics or just write the questions in the chat. Thank you. That's all from here. I'm handing over the control to our respected instructor. I hope that you will have a very informative session with us and will see many skills. Thank you, sir. Sir, you can continue, please. Okay, let me share my screen. स्क्रीन नजर आ रही है? यस सर, इट्स विजिबल. ओके, सो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. तो आज मैं मोहम्मद उजैर खटक इस टेक शॉक का प्रेजेंटेटर हूँ और आज हम बात करेंगे डीप लर्निंग विद पाइटॉर्च. सो बेसिकली हमने पहले तो पाइटॉर्च की बेसिक सीखनी थी, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ कि हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन टू डीप लर्निंग देख लें, ताकि जो बिगिनर्स हैं उनको एक नो हाउ हो जाए कि व्हाट इज दिस फील्ड ऑल अबाउट. So let's start with my basic introduction. I'm a final year student at SEEKS NUST and my undergraduate degree is electrical engineering and my field of domain is deep learning and embedded systems. Other than that, I'm affiliated with Sigma and Tuckle Lab and my final year project is whole side image scanner along with AI applications. So basically in the project we are making an affordable scanner which can be used in the developing countries, and we are also adding some deep learning applications in it as well. तो उसके बाद मैं बताना चाहूँगा कि जो मेरी प्रेजेंटेशन है उसके अंदर जो कॉन्टेंट्स हैं, दीज आर मोस्टली बेस्ड ऑन द फॉलोइंग सोर्सेज, NVIDIA, स्टैनफर्ड स्लाइड एंड गूगल सर्च एंड सम स्लाइड्स फ्रॉम MIT डीप लर्निंग. So let's start with the agenda.
तो सबसे पहले हम डीप लर्निंग की इंट्रोडक्शन देखेंगे और एक बेसिक एग्जांपल से मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को प्रोसेस समझ आ जाए, और इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आंसर करने की कोशिश करेंगे, जिसमें फॉर एग्जांपल के ह्यूज बूम इन एआई आजकल है, पहले क्यों नहीं था, और उसके बाद फिर हम कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क्स पे आएंगे और उसके अंदर भी हम कुछ प्रोसेसेस देखेंगे कि कैसे ही वो सॉल्व होते हैं, और फाइनली हम जीपीयू वर्सेस सीपीयू का कंपैरिजन देखेंगे कि न्यूरल नेटवर्क और डीप लर्निंग के लिए जीपीयू क्यों ज़रूरी है या क्यों ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, और फाइनली फिर हम पाइटॉर्च के ऊपर आएंगे और हम इंशाल्लाह आज अपना पाइटॉर्च क्लासिफायर भी बनाएंगे। सो लेट्स स्टार्ट विद द इंट्रोडक्शन। तो डीप लर्निंग की सबसे पहले हम देखते हैं कि मोटिवेशन हमें कहाँ से आई। तो अभी आपके सामने जो स्लाइड है उसके अंदर जो चीज़ नज़र आ रही है वो एक ह्यूमन का बायोलॉजिकल न्यूरॉन या न्यूरल सिस्टम का एक पार्ट है। तो आप देख सकते हैं कि इसके डिफरेंट पार्ट्स हैं, न्यूक्लियस से लेकर लेफ्ट टू राइट अगर आप देखें तो लेफ्ट साइड न्यूक्लियस वाली जगह है, और ये आप इसको अगर आसान अल्फाज में मैं कहूँ ये स्किन है हमारी फॉर एग्जाम्पल, और राइट साइड पे ये जो इसके जो कनेक्शंस हैं वो जा रहे हैं हमारी ब्रेन के साथ। तो होता ये है कि हम इनपुट हमारे स्किन के साथ, फॉर एग्जाम्पल कोई चीज़ टच हो, स्किन के अलावा भी सारी ही बॉडी के साथ कोई इनपुट आ जाए, तो हम हमारा जो सिग्नल्स हैं वो सिग्नल जाते हैं ब्रेन की तरफ, लेकिन इन द फॉर्म ऑफ न्यूरल सिस्टम या एक नेटवर्क होता है। तो ये आप देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा कनेक्शन हैं और कितने ही इंटरकनेक्टेड सारे इंफॉर्मेशन पास होती है। तो इम्पल्स कैरिड अवे फ्रॉम सेल बॉडी टूवर्ड्स दी ब्रेन। तो अब हम ये चाहते हैं कि हम किसी तरह इस न्यूरल सिस्टम का हम कोई मैथमेटिकल मॉडल बना लें ताकि हम इसको आर्टिफिशली यूज़ कर सकें, वही प्रॉपर्टीज जो हमारे ह्यूमन के साथ इंटेलिजेंस में है वही हम उसको किसी तरह मॉडिफाई या मैथमेटिकल मॉडल में कन्वर्ट कर लें, ताकि फिर हम उसको आर्टिफिशली या उसको हम एनालाइज और रियलाइज कर सकें। तो इसकी सिंपल जो एक कन्वर्जन है वो आपको नज़र आ रही होगी कि यही जो सेल बॉडी है, सेल बॉडी के साथ इनपुट्स ही लगती हैं जिसका वो आंसर दिमाग तक जाता है, तो उसको हम इनपुट से रिप्लेस करते हैं अगर आप नीचे देखें लेफ्ट पे। उसके बाद फिर हमारे पास आर्टिफिशियल न्यूरॉन जो कि थोड़ी बहुत कंप्यूटेशंस करता है, जो उस इनपुट को प्रोसेस करता है, और फाइनली एक एक्टिवेशन फंक्शन, इसको हम बाद में देखेंगे कि एक्टिवेशन फंक्शन क्या है, बस आप फिलहाल यही समझे कि इट इज़ द पार्ट ऑफ दिस होल प्रोसीजर, और एट द एंड हमारे पास आउटपुट आती है जो कि उस इनपुट्स को प्रोसेस करके आती है। तो ये हम एक मैथमेटिकल मॉडल इस न्यूरल सिस्टम का बनाना चाहते हैं। तो आई होप कि कुछ आइडिया हो गया होगा कि वट इज दिस डीप लर्निंग ऑल अबाउट। बेसिकली वी वॉन्ट टू मेक आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क विच इज इंस्पायर्ड फ्रॉम द रियल ह्यूमन इंटेलिजेंस। सो अब इसको और आसान अल्फाज में एक्सप्लेन करते हैं, डीप लर्निंग इन वन स्लाइड। सो डीप लर्निंग जैसे मैंने बताया कि ये इनपुट या डेटा होता है उससे ये यूजफुल पैटर्न एक्सट्रैक्ट करती है या उसको समझने की वो कोशिश करती है। तो वट इज इट, इट जस्ट एक्सट्रैक्ट्स द यूजफुल पैटर्न फ्रॉम द डेटा। डेटा कैन बी इन एनी फॉर्म, लाइक इमेजरी डेटा, वीडियो, ग्राफिक्स, कुछ भी जो चीज़ डेटा के डेफिनेशन में आती है हम उसको यूज़ कर सकते हैं। और अब जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम इसको ह्यूमन ब्रेन या ह्यूमन इंटेलिजेंस सिस्टम को मिमिक करना चाह रहे हैं, तो अब ह्यूमन और अब इसकी अप्लीकेशंस क्या होंगी? तो आप सोच सकते हैं कि अगर हम एक ह्यूमन ब्रेन की ही को हम मॉडल करना चाह रहे हैं तो उसकी एप्लीकेशंस भी वही होंगी जो एक ह्यूमन परफॉर्म कर सकता है, तो इनफिनिट इसकी एप्लीकेशंस हो सकती हैं। लेकिन जो बहुत एडवांस और जिसमें आजकल बहुत ही एडवांसमेंट हुई है उसमें हम देखते हैं, राइट साइड पे आपको नजर आ रहा होगा कि फेस रिकॉग्निशन, इमेज क्लासिफिकेशन, स्पीच रिकॉग्निशन, टेक्स्ट टू स्पीच जनरेशन, इमेजेस के साथ भी वो लर्न कर सकता है, स्पीच के साथ भी, मशीन ट्रांसलेशन भी, जो हम गूगल गूगल के अंदर जो हमारी ट्रांसलेशन होती है एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज, उसके अंदर भी यही न्यूरल नेटवर्क की भी सपोर्ट होती है। इसी तरह मेडिकल डायग्नोसिस, जो मेरा FIP है उसके अंदर भी AI का बहुत बड़ा रोल है। उसके बाद सेल्फ ड्राइविंग कार्स, लेन कीपिंग, ड्राइवेबल एरिया जो कि आज टेस्ला जिसमें ऑन टॉप है उसकी एप्लीकेशन है। तो इनडायरेक्टली जो चीज़ ह्यूमन परफॉर्म कर सकता है मोर और लेस न्यूरल नेटवर्क की भी यही कोशिश है कि उसकी डोमेन इसी चीज़ में एक्सेल करे। सो लेट्स स्टार्ट फॉरवर्ड। अब सिंपल सी है कि AI और डीप लर्निंग में क्या फ़र्क है। तो AI बेसिकली एक होल सेट है, उसका एक छोटा सबसेट डीप लर्निंग है जो कि स्पेसिफिकली ह्यूमन ब्रेन या न्यूरल नेटवर्क्स को मॉडल करने के लिए उसके अंदर ये डोमेन है।
और अगर आप राइट साइड पे देखें, सिंपल एग्जांपल, आपको एक इमेज नज़र आ रही होगी फीमेल की, और वो इमेज एज अ इनपुट जाती है सबसे नीचे एरोस की मदद से आप देख सकते हैं, और ऊपर चलते चलते ये न्यूरल नेटवर्क है जिसके अंदर कॉम्प्यूटेशंस होती हैं। ये जो एरोस हैं ये इनडायरेक्टली वही जो हमने बायोलॉजिकल सिस्टम में कनेक्शंस बताए थे ये उसी का एक मॉडल है। और एट द एंड आप देख सकते हैं सबसे ऊपर वो फिर न्यूरल नेटवर्क ये बताने में बता सकता है कि ये आइदर इट इज़ अ पिक्चर ऑफ अ कार और इज इट अ पर्सन और इज इट सम एनिमल। सो ये एक सिंपल एग्जाम्पल है इमेज क्लासिफिकेशन की, कि आप इनपुट में इमेज दो, न्यूरल नेटवर्क विल बी एबल टू टेल यू दैट व्हाट दिस इज इमेज इज अबाउट। सो अब फाइनल एक एग्जाम्पल कि ये हमारा न्यूरल नेटवर्क इस तरह का होता है। इनपुट इनपुट इस पाथ में से गुजरता है, न्यूरल नेटवर्क में से गुजरता है और हमारे पास फाइनली आउटपुट आ जाती है। अब इसको आप आसान अल्फाज में या इसको अगर हम ज़्यादा अच्छी तरह विजुलाइज करें, आप इस जो बीच में जो नेटवर्क है इसको एज ए मैट्रिक्स समझ लें, और इनपुट एक मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई होता है और एक आउटपुट आती है। अगर मैं फॉर एग्जाम्पल आप लोगों को कहूँ कि इनपुट मेरी 2 है और नेटवर्क का मुझे नहीं पता लेकिन आउटपुट मैं चाहता हूँ 6 आ जाए, तो मैं इनपुट को किस चीज के साथ मल्टीप्लाई करूं कि आउटपुट 6 आ जाए जबकि इनपुट 2 है। तो 2 इंटू एक्स इज इक्वल टू 6, सो व्हाट वुड बी द एक्स, एक्स मस्ट बी 3। तो जब 3 आ जाएगा तो फिर मेरा आउटपुट वही होगा जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं। तो इनडायरेक्टली मैंने अपने इस मैट्रिक्स को, ये तो मैंने एक वैल्यू बोली है, न्यूरल नेटवर्क में ये 1 मिलियन से भी ज्यादा पैरामीटर्स होते हैं। तो हम बेसिकली ये चाहते हैं कि हम इनपुट दें और अपना डिजायर्ड आउटपुट लें। तो अगर फॉर एग्जाम्पल मेरे पास 2 × x 6 नहीं आ रहा तो इनडायरेक्टली मुझे क्या करना होगा, जो x होगा या जो इस नेटवर्क की रिप्रेजेंटेशन होगी उसको एडजस्ट करना होगा, ताकि एडजस्ट करूंगा और इनडायरेक्टली जब एट द एंड ऑफ द ट्रेनिंग प्रोसेस, इसको ट्रेनिंग कहते हैं कि हम अपने न्यूरल नेटवर्क को एडजस्ट कर रहे हैं ताकि वो हमारा आउटपुट सही दे, तो इस एडजस्टमेंट प्रोसेस में मेरा आंसर एट द एंड जब ट्रेनिंग हो जाएगी तो वो 3 के करीब करीब ही या 3 ही बन जाएगा। तो एट द एंड ऑफ द ट्रेनिंग अवर न्यूरल नेटवर्क विल बी एबल टू प्रिडिक्ट व्हाट वी वांट इट टू प्रिडिक्ट। ओके, सो दिस इज अ सिंपल एग्जांपल। ये हम एडजस्टमेंट प्रोसेस करते हैं इन द मेन न्यूरल नेटवर्क अपने मैट्रिक्स की। अब एक सिंपल सी डिफरेंशिएशन है कि डीप लर्निंग और मशीन लर्निंग में क्या फर्क है। डीप लर्निंग में अगर आप सबसे सेकंड वाली डायग्राम देखें उसमें आपको फीचर एक्सट्रैक्शन प्लस क्लासिफिकेशन का कम्बिनेशन है। और फीचर, व्हाट इज फीचर, फीचर ऐसी चीज है डेटा की जो इम्पोर्टेंट समझी जाती है, जो आपके डेटा को एक डिफरेंशिएट कर सके बाकी किसी और डेटा से, तो फीचर हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। तो मशीन लर्निंग में हम खुद ही फीचर्स पहले एक्सट्रैक्ट करते हैं और फिर उसको क्लासिफिकेशन या किसी और मशीन लर्निंग एल्गोरिथम में यूज करते हैं। बट इफ वी जस्ट लुक इन द डोमेन ऑफ डीप लर्निंग, दिस टास्क इज ऑटोमेटिकली परफॉर्म बाय द न्यूरल नेटवर्क। तो फीचर क्लास एक्सट्रैक्शन भी और क्लासिफिकेशन 2 in 1 डीप लर्निंग करता है। सो दिस इज अनदर बिग रीजन दैट वाई वी शुड बी यूजिंग डीप लर्निंग। सो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, रिसेंट बूम इन डीप लर्निंग, वाई नॉट इन ओल्डर डेज। आजकल हम देखते हैं हर कोई एआई की बात करता है, हर कोई कहता है कि हमें एआई करनी है, एआई कर रहे भी होते हैं, प्रोजेक्ट्स बना रहे होते हैं, लेकिन अगर हम 5 साल पहले 10 साल पहले की बात करें तो इसकी इतनी आप कह लें कि इसकी इतनी पब्लिसिटी भी नहीं थी और ना ही इतना ये यूज़ में थी, ना ही प्रैक्टिकल यूज़ में थी। तो उसकी रीज़न क्या है, आप बड़े हैरान होंगे कि आपको अगर मैं हिस्ट्री बताऊं कि न्यूरल नेटवर्क्स वर इन्वेंटेड इन 1943। अब यही फिनोमेना जो भी मैंने आपको 5 मिनट पहले बताया है ये सारा 1943 में इसके ऊपर रिसर्च हो चुकी थी। सो व्हाई नॉट एट दैट टाइम, व्हाई नाउ, उसकी रीजन क्या है, उसकी रीजन हम देखते हैं। सबसे पहली जो रीजन है या उसको 3 मेजर रीजन हैं, उसको हम कहते हैं बिग बैंग इन मशीन लर्निंग। तो एक तो सबसे बड़ी है कि बिग डेटा जो को मिडल में नजर आ रहा है, कि हमारे पास पहले जमाने में डेटा ही नहीं होता था, और एज यू नो दैट डीप लर्निंग आर डेटा हंगरी, इनको डेटा ही चाहिए लर्न करने के लिए। वो जो मैट्रिक्स है या जो उसके पैरामीटर है जिसने एडजस्ट होना है, वो उन्होंने इसी डेटा के ही बुनियाद पे एडजस्ट होना है। तो डेटा पहले नहीं होता था, तो लेकिन अब आप देखें फेसबुक, वॉलमार्ट, यूट्यूब और बहुत सारे और सोर्सेज हैं जो इतना डेटा जनरेट कर रहे हैं कि अब हमारी नीड से भी ज़्यादा डेटा पैदा हो रहा है। तो अगर आप एग्जाम्पल देखें फेसबुक की, 350 मिलियंस इमेजेस अपलोडेड पर डे, दिस इज अ ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा दैट इज प्रोड्यूस्ड इन अ सिंगल डे। सो अब तो हमें डेटा की मसला ही नहीं है। दूसरी चीज,
लेफ्ट साइड पे अगर आप देखें डीप न्यूरल नेटवर्क्स, पहले हमारे पास इतने एफिशिएंट न्यूरल नेटवर्क्स भी नहीं थे, बेशक हमारे पास आप कह रहे फिनोमेना था, लेकिन इतने एफिशिएंट न्यूरल नेटवर्क्स या इतने डीप न्यूरल नेटवर्क्स की हमारे पास रिसर्च नहीं थी और ना ही वो एग्जिस्ट करते थे। तो इन जो नीचे यूनिवर्सिटीज़ हैं और डिफरेंट रिसर्च इतनी हुई कि हमारे पास एफिशिएंट न्यूरल नेटवर्क्स भी आने लग गए जो अच्छा परफॉर्म करने लगे। और सबसे राइट पे अगर आप देखें हमारे पास कंप्यूटिंग पावर भी नहीं थी पहले, अब आप देखें जीपीयू आ गया, उसने कंप्यूटिंग पावर को इतना तेज किया कि अब हमारे डीप न्यूरल नेटवर्क विद इन विद इन अ सेकेंड हमारा सारा प्रोसेस हो जाता है। पहले ये इतना इसको टाइम लगता था। और अगर आप ये ग्राफ देखें राइट बॉटम पे कि टाइम के साथ साथ सीपीयू की इतनी परफॉर्मेंस नहीं बढ़ी, ये जो टी फ्लॉप्स लिखा है या सिर्फ फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशन पर सेकेंड है, तो टेरा फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशन पर सेकेंड, जबकि जीपीयू ने इसको इतना इंक्रीज किया, तो इस वजह से अब हमारे पास रियलाइजेशन हो गई है इस टेक्नोलॉजी की। अब डेटा की जैसे बात की कि एक्सपोनेंशियल डेटा ग्रोथ हो रहा है, हर डेटा आ रहा है, बिजनेस ये सारे डोमेन हमारे पास ज्यादा से ज्यादा डेटा बना रहे हैं। और आईबीएम के मुताबिक 90% ऑफ द वर्ल्ड डेटा क्रिएटेड इन द लास्ट ईयर, जो लास्ट ईयर में जितना डेटा क्रिएट किया गया है वो 90% ऑफ द टोटल है। तो इतने रेट से ही इंक्रीज हो रहा है। अच्छा, उसके बाद जो एक फाइनल एक इम्पॉर्टेंट रीज़न है वो ये है कि डीप लर्निंग फ्रेमवर्क्स, वो ये है कि पहले हमारे पास थ्योरी तो आ गई थी कि न्यूरल नेटवर्क इस तरह काम करता है, ऐसे चलता है, ये इसके रूल्स हैं, बट वी हैव टू कोड इट, वी हैव टू राइट द एल्गोरिथम इन सम कंप्यूटिंग लैंग्वेज सो दैट इट कैन बी प्रोसेस्ड एंड एग्जीक्यूटेड बाय द कंप्यूटर। जो आपको मैंने कहा कि 1 मिलियन पैरामीटर्स है, वो जो मैट्रिक्स था उसको वो लोग पहले बनाना भी अजाब था। पहले जब किसी लैब में न्यूरल नेटवर्क भी बनता था, अगर आप 1980s या 2000s में भी बात करें, एक लैब में न्यूरल नेटवर्क बनता था तो वो भी उनकी अकॉम्प्लिशमेंट होती थी कि न्यूरल नेटवर्क हमने बना लिया, कोड कर लिया। लेकिन अब आप देखें इतने हमारे पास फ्रेमवर्क्स हैं जिसमें पाई टॉर्च जिसकी आज एग्जाम्पल देखेंगे, उसके अलावा कैफे, टेंसर फ्लो, क्रास, MXNet, ONNX, थियानो, बहुत सारे हैं जो अब हमें विद इन अ सिंगल लाइन हमारे नेटवर्क बन जाते हैं। तो इसलिए ये सारे रीजन है कि अब एक्सेसिबल है ये टेक्नोलॉजी, हर कोई यूज कर सकता है। और फाइनली एक इमेज नेट चैलेंज, ये भी आप कह लें कि एक 2009 में एक डेटा सेट आया था, उसने एक बेंच मार्क बना लिया था। लोगों ने फिर इस पर इतनी रिसर्च की कि हमने हमारा रिजल्ट, हमारे मॉडल्स का रिजल्ट इस पर बेहतर आए, तो इसने भी एक आप कह लें कि एक रेफरेंस रखा था लोगों की रिसर्च ताकि इस तरफ टेंट हो जाए। सो नाउ लेट्स गो टू द कन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क जो हमारा मेन टॉपिक है। तो अब हमने देखा कि हमारे पास न्यूरल नेटवर्क तो हमने देख लिया, लेकिन हम करना चाह रहे हैं इमेज क्लासिफिकेशन, लेकिन दिस नॉर्मल न्यूरल नेटवर्क इज नॉट सूटेबल फॉर द सिंपल इमेज क्लासिफिकेशन। अगर राइट लेफ्ट साइड पे मेरे पास कैट है, मैं चाहता हूँ कि मैं इस इमेज को न्यूरल नेटवर्क में फीड करूँ और न्यूरल नेटवर्क सीख जाए कि ये कैट इस तरह की होती है, तो हम क्या चीज़ यूज करें। तो अनफॉर्चुनेटली द सिंपल न्यूरल नेटवर्क जो मैंने आपको मैट्रिक्स की एक एज अ एनोलॉजी बताई थी, वो उस पर यूज नहीं हो सकती। तो हमें कोई और चीज भी ऐड करनी है इस सिंपल नेटवर्क के साथ। अब इसकी रीजन है, रीजन सवाल ये पैदा होता है कि क्यों ये सही काम नहीं करता। विजन प्रॉब्लम्स इज नॉट यू कैन से डू नॉट गिव गुड रिजल्ट्स व्हेन द नॉर्मल नेटवर्क इज यूज्ड। सो द रीजन फॉर दैट इज देयर आर टू मेजर रीजन। पहली रीजन ये है कि आपको जैसे हमने बताया कि नेटवर्क के स्टार्ट में इनपुट जाते हैं। अब अगर मैं इमेज की बात करूँ, इमेज का हर पिक्सल एक इनपुट की तरफ के तौर पे यूज होता है। तो अगर मेरे पास इतनी बड़ी बड़ी हाई रेजोल्यूशन इमेजेस हैं तो मेरे पास इनपुट्स इतनी ज़्यादा हो जाएंगी। मगर फॉर एग्जांपल मेरे पास 1024x1024 की इमेज है, अब वो इतनी अगर इनपुट्स में देखें तो 1024x1024 जितना जो रिजल्ट आएगा उतने हमारे पास ये सबसे जो राइट मोस्ट आपको नेटवर्क नजर आ रहा है इसमें स्टार्टिंग में इतने नोड्स होंगे जितना इसकी आंसर आएगा, तो कंप्यूटेशन बहुत ज़्यादा हो जाएगी। और वजह ये है कि हमें इतने इनपुट चाहिए भी नहीं, हमें चाहिए फीचर्स जस्ट लाइक आई टोल्ड यू प्रीवियसली, इट इज़ द इम्पॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक ऑफ द इमेज विच इज़ यूज फॉर इट्स डिफ्रेंसिएशन, जो डिफ्रेंशिएट कर सके वो फीचर्स कहलाते हैं। तो हमें फीचर निकालने हैं, हमें सारे का सारा कैट को नहीं देना। अगर आप देख सकते हैं कि ये कैट है, इसके अगर आप कॉर्नर पे देखें जो ब्रिक्स हैं वो ब्रिक्स तो कैट को डिफाइन नहीं कर रही, तो हम क्यों ये सारी की सारी एज ए इनपुट में डालें। तो ये रीजंस हैं कि हम एक और मेथड बीच में लाना चाह रहे हैं जो कि हमारे ये मसले हल कर दे। तो
उस जो सोल्यूशन है उसको हम कॉन्वोल्यूशन कहते हैं, और वो कॉन्वोल्यूशन की मदद से बनने वाली चीज कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क बनती है। अब कॉन्वोल्यूशन आप लोगों ने सिग्नल एंड सिस्टम में पढ़ा होगा, प्रोडक्ट एंड सम, लेकिन 1D सिग्नल हमने पढ़ा है। तो इसी तरह 2D सिग्नल, जिस तरह इमेज है, इमेज इज अ 2D सिग्नल, तो 2D सिग्नल के ऊपर भी कॉन्वोल्यूशन होती है। और सिंपल हमारे पास इसी तरह फिल्टर भी होता है, फिल्टर कॉन्वॉल्व होता है 2D इमेज के साथ, फिल्टर भी 2D होता है और आंसर भी 2D ही आता है। तो अगर इसका हम कॉन्वोल्यूशन का रिजल्ट देखें, सिंपल प्रोडक्ट ओवर सम हो रहा है, ये मैं अभी स्लाइड फॉरवर्ड कर रहा हूँ, तो ये रिजल्ट आ गया हमारे पास। इन दो लेफ्ट की दो चीज़ों का कॉन्वॉल्व का रिजल्ट ये राइट मोस्ट आ गया। अब इसका फायदा ये हुआ कि अब हमारे पास फीचर्स आ गए जो इंपॉर्टेंट फीचर्स है जो कैट के हैं। आवाज आ रही है मेरी? हेलो, एम आई ऑडिबल? Yes, you are audible. ओके, तो लेट्स कंटिन्यू। तो हमें अब फीचर्स निकालने की ज्यादा, हमें आसानी से फीचर्स निकल सकते हैं। इसी तरह अब जिस तरह आप देखिए लेफ्ट पे कैट है, इस पे कॉन्वोल्यूशन लेयर लगी। अब एक कॉन्वोल्यूशन लेयर नहीं होगी, हमारे पास डिफरेंट फिल्टर्स होंगे, तो हमारे पास दो दो कॉपीज आ जाएंगी। अगर आप देख सकते हैं, हर कॉपी अपना एक फंक्शन परफॉर्म कर रही होगी, कोई एजेस ढूंढ रही होगी, कोई उसकी फाइनल फीचर्स ढूंढ रही होगी, कोई लार्ज फीचर्स ढूंढ रही होगी। और राइट मोस्ट पे अगर आप देखिए, हमारे पास वही मैट्रिक्स या वही नॉर्मल नेटवर्क है जो कि पहले हमने देखा था। अब लेकिन मसला ये है कि वी नीड टू गो मोर डीपर, सिंपल नेटवर्क हमारा काम नहीं करेगा, हमें मल्टीपल नेटवर्क या मल्टीपल लेयर्स लगानी है। एक कॉन्वोल्यूशन लेयर, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ एंड सो ऑन। और जितनी ज़्यादा डीप डीप होगा न्यूरल नेटवर्क, उतनी ही वो ज़्यादा अच्छी तरह की हायरार्किकल फीचर सीख सकेगा। जिस तरह आप देख सकते हैं ऑन द टॉप डायग्राम्स, इन द इनिशियल लेयर्स बेसिकली देयर आर ओनली पिक्सल्स, देन वी हैव द डिटेक्शन ऑफ एजेस, देन वी हैव फ्रेगमेंट्स एंड देन वी हैव ऑब्जेक्ट्स। तो जितना डीप न्यूरल नेटवर्क होगा, जितनी ज्यादा इसमें लेयर्स होंगी, उतनी ही ज्यादा ये नेटवर्क लर्न कर पाएगा। अब कॉन्वोल्यूशन लेयर के साथ एक्टिवेशन फंक्शन जो हमने स्टार्ट में बोला था, वो फंक्शन इसको मजीद इसकी नॉन लीनियरिटी या कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ा देता है। न्यूरल नेटवर्क मजीद कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर सीख सकता है, तो डेट्स वाई एक्टिवेशन फंक्शन आर यूज। तो अगर आप देखें लेफ्ट मोस्ट और राइट मोस्ट इमेज देखें, राइट मोस्ट में अब जो कैट की अपनी कैरेक्टरिस्टिक है वही हाईलाइट हो गई है एज कम्पेयर टू द प्रीवियस इमेज, तो ये जाता है। और इसी तरह हमारे पास पूलिंग लेयर होती है, पूलिंग लेयर का मेन मकसद होता है साइज छोटा करना, इमेज वही रहती है और उसकी फीचर्स भी मोर और लेस जो इंपॉर्टेंट फीचर्स होते हैं वो रिटेन रहते हैं फाइनल आउटपुट में, लेकिन एट द एंड अवर डायमेंशंस एंड अवर साइज ऑफ अवर इनपुट्स इज डिक्रीज्ड, तो हमारी कंप्यूटेशन और बाकी चीज़ों में आसानी होती है। इसी तरह फुली कनेक्टेड लेयर, जैसे द सेम मैट्रिक्स एग्जाम्पल जो हमने शुरू में देखी थी कि एंड पे यही लगती है और इसके साथ मल्टीप्लाई होके हमें आंसर आता है। तो ये एक सिंपल एंड टू एंड नेटवर्क है। इनपुट में इमेज आती है, सबसे पहले कॉन्वोल्यूशन लेयर्स हैं, फिर पूलिंग, कॉन्वोल्यूशन, पूलिंग एंड देन एट द एंड वी हैव फुली कनेक्टेड लेयर्स। सो इस तरह हमारा एक डीप न्यूरल नेटवर्क बनता है। अब सवाल ये है कि इस मैट्रिक्स की जो वेट्स हैं, जो हमने कहा था कि जो नंबर्स हैं उनकी एडजस्टमेंट कैसे करनी है, तो अब हम उसको देखते हैं। उससे पहले हम बस ये देख लेते हैं कि एक्टिवेशन फंक्शंस भी हमारे पास डिफरेंट तरह के होते हैं, कि जो हमने कहा था नॉन लिनियरिटी, इसको भी आप इस इतना ही समझने की ज़रूरत है कि दीज आर जस्ट यूज टू ऐड नॉन लिनियरिटी टू अवर न्यूरल नेटवर्क सो दैट दे कैन लर्न मोर कम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स एंड फीचर्स। एंड उसके बाद हमारे पास कुछ और टॉपिक्स हैं, बैच नॉर्मलाइजेशन, रेगुलराइजेशन, बट दे आर एडवांस्ड, सो वी विल जस्ट गो विद द बेसिक साइट ऑफ एंड वी विल स्किप इट। सो अब हम आ जाते हैं ट्रेनिंग पे, कि अब मैंने अपने वेट्स को एडजस्ट कैसे करना है कि मेरा इनपुट इमेज नेटवर्क बता सके कि ये कैट ही है। तो अब थोड़ी सी मैथ्स है, आई होप इट विल नॉट बी अ बोरिंग फॉर यू। सो अब देखें, कैट को हमने जी टी का कह दिया है और कैट का लेबल जो है, ये जो आंसर है वो डी टी है। हमारे पास जो मैट्रिक्स है, जो ये नेटवर्क है, उसका नाम डब्ल्यू टी है। और प्रिडिक्शन कैसे आएगी? सिंपल जी टी मल्टीप्लाई होगा डब्ल्यू टी के साथ। याद रखिए, ये मैं आपको सिंपल अल्फाज में बता रहा हूँ, इन द रियलिटी इट्स फार मोर कम्प्लेक्स, बट लेट्स जस्ट फॉर द सेक ऑफ लर्निंग वी विल कम अप विद अ सिंपल एग्जाम्पल। जी टी विल बी मल्टीप्लाइड विद डब्ल्यू टी इन ऑर्डर टू गेट द प्रिडिक्शन। और जी डब्ल्यू क्या चीज़ है? जी डब्ल्यू आप कह लें इस पूरे प्रोसेस को कह रहे हैं आप। अब जो प्रिडिक्शन है, हमारा गोल क्या होगा? जो प्रिडिक्शन है वो हमारा डी टी के इक्वल हो,
तभी हम कह सकते हैं कि हमारा नेटवर्क सीख गया है कि जो एक्चुअल आंसर था उसका प्रिडिक्शन भी वही था। तो एट द एंड हमने डी टी और जी डब्ल्यू जी टी को कंपेयर करना है। अगर हम कहते हैं कि हमारा नेटवर्क बिल्कुल सही तरह लर्न कर चुका है, तो इसका जो डिफरेंस है इन दोनों चीज़ों का डिफरेंस वो क्या आएगा? जीरो आएगा। लेकिन अगर जीरो नहीं आता तो इनडायरेक्टली वी हैव एरर। तो ई इज इक्वल टू, और इसका हम स्क्वायर भी ले लेते हैं, तो ये हमारा इनडायरेक्टली एक लॉस फंक्शन कहलाता है। मतलब इन का डिफरेंस और होल स्क्वायर, इसको मैं एक लॉस फंक्शन कह सकता हूँ। तो अब हमने इस लॉस को मिनिमाइज करना है, इस एरर को मिनिमाइज करना है। और अब मिनिमाइज कैसे करना है, किस तरीके से मिनिमाइज हो सकता है, हमने अपने डब्ल्यू टी जो मेरे पैरामीटर्स हैं, जो मेरा मैट्रिक्स है, उसके वेट्स ऐसे एडजस्ट करने हैं कि जब मल्टीप्लिकेशन के बाद रिजल्ट आए मेरे पास प्रिडिक्शन एग्जैक्टली डी टी के बराबर हो। तो इनडायरेक्टली इन द ट्रेनिंग प्रोसेस वी हैव टू यूज वी हैव टू मिनिमाइज द लॉस फंक्शन। एंड हाउ विल वी मिनिमाइज इट? बाय जस्ट एडजस्टिंग द वेट्स और द नंबर्स और द मैट्रिक्स, यू कैन से, विच इज प्रेजेंट इन दिस ग्रीन न्यूरल नेटवर्क। सो नाउ वी हैव टू मिनिमाइज दिस। अब दोबारा से आपकी कैलकुलस की रिवाइज होगी थोड़ी सी। मिनिमाइजेशन हम यूज करते हैं, हमने पहले पढ़ा होगा, आप लोगों ने भी पढ़ा होगा। मिनिमाइजेशन के लिए हम क्या करते हैं, डेरिवेटिव यूज करते हैं। हमने किसी चीज को मिनिमाइज करना है, उसकी मिनिमम वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू निकाली है, तो हमें डेरिवेटिव्स यूज करते हैं। तो सिंपल, मैंने डेरिवेटिव्स यूज करके मैंने अपने वेट को एडजस्ट करना है। तो अगर आप नीचे लास्ट मोस्ट इक्वेशन देख सकें, डब्ल्यू टी प्लस वन इज इक्वल टू डब्ल्यू टी माइनस अल्फा इंटू दिस। सो होगा क्या कि मेरे पास डब्ल्यू टी जो है ओरिजिनल वेट्स हैं, डब्ल्यू टी प्लस वन न्यू वेट्स हैं। तो न्यू वेट्स मेरे चेंज होंगे, एडजस्ट होंगे इन ऑर्डर टू मिनिमाइज द लॉस। और इसी प्रोसेस को मैंने अब बार बार रिपीट करना है, रिपीट करना है, रिपीट करना है। अब यही कैट की इमेज नहीं होगी, मेरे पास फॉर एग्जाम्पल 1000 इमेजेस हों, तो इसी तरह रिपीट करूंगा करूंगा, वो नेटवर्क एट द एंड अपने वेट्स ऐसे एडजस्ट कर लेगा सो दैट इट विल बी एबल टू प्रिडिक्ट वेदर द और इनपुट इज अ कैट और इट इज अदर देन कैट। तो ये हमारा गोल है। तो इसके बाद हम दोबारा से क्विक रिकैप। सबसे पहले हमारे पास ट्रेनिंग डेटा होता है, ट्रेनिंग डेटा को हम उसकी मैनेजमेंट और ट्रेनिंग करते हैं। ट्रेनिंग करने के बाद हम हमारा नेटवर्क ट्रेन हो जाता है, और नीचे जो उसके पास जी डिफरेंट हमारे पास फ्रेमवर्क्स हैं, हम किसी के जरिए भी ये कर सकते हैं। और फाइनली फिर हम उसको अपनी एप्लीकेशंस में यूज़ कर सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल डेटा सेंटर, एम्बेडेड सिस्टम्स, ऑटोमोटिव्स में, या किसी भी एप्लीकेशन के लिए। सो जीपीयू वर्सेस सीपीयू, अ क्विक कंपैरिजन। इस पे हम ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, बस हमें थोड़ी सी चीज़ें पता होनी चाहिए। सो दिस इज अ टिपिकल गेमिंग गेमिंग सीपीयू। सो फर्स्ट वी हैव टू स्पॉट द सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और द प्रोसेसर चिप। सो वो आपको नज़र आ रही है। फिर हमें ग्राफिक कार्ड भी देखने चाहिए, ग्राफिक कार्ड यहाँ पर है। और फाइनली वी हैव द डेटा। तो डेटा हमारे पास हार्ड डिस्क में स्टोर है, जो कैट्स की इमेजेस हैं, अगर हम प्रीवियस एग्जाम्पल को कैरी करें। तो अब हम क्या चाहेंगे कि हमारा प्रोसेस, ये जो ट्रेनिंग प्रोसेस है, इट इज एज फास्ट एज पॉसिबल। इसको हम फास्ट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, हम सिंपल अपने कंप्यूटर की स्पेसिफिकेशंस हाई कर सकते हैं। लेकिन मोस्ट इम्पॉर्टेंटली हम चाहते हैं कि हमारी जो ये ट्रेनिंग प्रोसेस है, ये जीपीयू के ऊपर रन हो, सीपीयू के ऊपर रन ना हो। तो अब हम देखते हैं कि सीपीयू और जीपीयू में क्यों हम इतना फर्क और एम्फेसाइज कर रहे हैं कि जीपीयू पे रन हो। सो दिस इज द वेरी गुड एग्जाम्पल टू एक्सप्लेन द रीजन। तो अगर लेफ्ट साइड पे आप देखें, सीपीयू पे हमारे पास चार प्रोसेसिंग यूनिट्स हैं, चार एएलयूज हैं, जबकि जीपीयू में वही चार जो हैं हमारे पास बहुत ज़्यादा है। अगर आप ग्रीन को देखें, जीपीयू में वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन एक फर्क है, सीपीयू का जो एक इंडिविजुअल है, इट इज मोर पावरफुल, और वो उसकी प्रोसेसिंग पावर ज़्यादा है एज कम्पेयर टू जीपीयू के कोर्स। लेकिन जीपीयू के कोर्स डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, ज़्यादा सारे हैं, लेकिन इंडिविजुअल इनकी पावर या प्रोसेसिंग स्पीड कम है। लेकिन अब हमारा फायदा क्यों है? फायदा इसलिए है कि सीपीयू ने के पास चार ही कोर्स हैं, जीपीयू के पास बहुत ज़्यादा कोर्स है, बेशक उसकी स्पीड इंडिविजुअल कोर्स की कम है। तो अब थोड़ी सी हम यहाँ पर इसके स्पेसिफिकेशन कंपैरिजन देख लेते हैं। ऑपरेशंस उसके अंदर सीरियल होता है, सिक्वेंशली होता है सीपीयू के अंदर, जबकि जीपीयू के अंदर पैरेलल होता है। तो जिस तरह मैंने आपको कहा कि हमारे पास एट द एंड एडजस्टमेंट हो रही होती है, ट्रेनिंग प्रोसेस इज नथिंग बट एडजस्टमेंट ऑफ द वेट्स इन ऑर्डर टू मिनिमाइज द लॉस। तो अब एडजस्टमेंट में हमने मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन ही हो रही है, तो मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन हम डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूट कर सकते हैं। मतलब अगर मेरे पास एक मैट्रिक्स है,
वो दूसरे मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो हम इस तरह नहीं करते कि सीक्वेंस में करते हैं, हमारी हर रो हर इंडिविजुअल कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होकर रिजल्ट निकाल रही है। तो अगर मैं इस तरह करूं कि जीपीयू पे हर रो हर कॉलम एक प्रोसेसिंग यूनिट को दे दूं, अगली कॉम्बिनेशन अगले को दे दूं, जबकि सीपीयू में हमारे पास है ही 4 प्रोसेसिंग यूनिट्स, तो इस वजह से डिस्ट्रीब्यूटेड और पैरेललिज्म हमारे पास जीपीयू में ज़्यादा होती है, दैट्स वाई इट्स मच फास्टर। इसकी सिंपल एग्जाम्पल दूसरी, हम अगर हम डेली लाइफ में देखें, वी हैव अ पाइप, हमारे पास एक पाइप है उसमें से पानी फ्लो कर रहा है। अब सीपीयू के केस में हमारे पास पाइप है, उसमें जो पानी की स्पीड है वो बहुत तेज है, लेकिन पाइप छोटा है, उसका रेडियस स्मॉल है। उसी एनालॉजी में अगर हम जीपीयू को देखें, वी हैव दिस पाइप, उसमें जो पानी का फ्लो है वो हल्का है, इट इज स्लोअर, बट द रेडियस ऑफ द पाइप इज वेरी बिग, तो हाई थ्रूपुट इसको कहते हैं, कि नंबर ऑफ टास्क एट अ पर्टिकुलर टाइम ज्यादा है बट द प्रोसेसिंग इज स्लो, बट इट्स नॉट अ इशू फॉर अस इन मैनेजिंग द ट्रेनिंग प्रोसेस। जबकि सीपीयू में स्पीड बेशक तेज है लेकिन हमारे पास पैरेललिज्म ही नहीं है, तो ये मेन रीजन है और इस वजह से हम जीपीयू प्रेफर करते हैं। तो ये थोड़ी इसकी टेक स्पेसिफिकेशन हो गई कि किसमें क्या होता है, किसमें क्या होता है आगे। अच्छा, फाइनल हम ये देख सकते हैं कि परफॉर्मेंस, अगर आप इसकी एक्स एक्सिस पे देखें, हमारे पास डिफरेंट न्यूरल नेटवर्क्स हैं, और वाई एक्सिस पे देखें इसकी, आप कह लें कि टाइम टेकन या टाइम कंज्यूम्ड, फॉरवर्ड पास और बैकवर्ड पास। तो हम फॉरवर्ड और बैकवर्ड को भी डिफाइन कर लेते हैं। फॉरवर्ड पास वो होता है जो हमारी प्रिडिक्शन आ जाती है, बैकवर्ड पास ट्रेनिंग में यूज होता है जब हमारे वेट्स एडजस्ट हो रहे होते हैं। तो ये कह रहा है कि जब फॉरवर्ड और बैकवर्ड पास में हमारे पास जो इंटेल का E5 ब्लू वाला, ये ज़्यादा टाइम ले रहा है हर चीज़ में, हर नेटवर्क के कॉरेस्पॉन्डिंग, जबकि जो पास्कल का टाइटन एक्स विथ क्यूडा NN और नो क्यूडा NN, फिर भी वो दोनों इतने कम टाइम में अपनी प्रोसेसिंग कर रहे हैं कि 66x, 67x, 71x, 64x एंड 76x जो है हमारी स्पीड में कंपैरिजन आ गई है। तो ये आप देख सकते हैं कि कितना तेज है जीपीयू पे काम करना। एंड फाइनली आई होप दैट आवर थ्योरी इज नाउ फिनिश्ड, सो नाउ लेट्स स्टार्ट विद द प्रैक्टिकल पाइटॉर्च। उसके लिए भी हम पहले थोड़ी सी स्लाइड्स देख लेते हैं और देन वी विल फाइनली डू द लाइव कोडिंग। So let me just find the slides. Okay. So अब हम आते हैं, जो हमने थ्योरी जितनी सीखी थी उस थ्योरी को अब हम प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट कैसे करें। जो मैं आपको कह रहा था कि लैब से पहले नेटवर्क बनाना भी अजाब होता था, अब हम नेटवर्क विद इन लाइन्स हम बना सकते हैं और अपनी किसी भी प्रॉब्लम के ऊपर हम अपना हल कर सकते हैं। तो ये स्लाइड्स भी मैंने नेट से बोरो की हैं विद सम मॉडिफिकेशंस, बट आवर मेन पर्पज इज जस्ट टू लर्न द कॉन्सेप्ट। सो डीप लर्निंग विद पाइटॉर्च, first we will introduce it that what the PyTorch is basically all about. So PyTorch is a scientific computing package to replace NumPy to use the power of GPU. जब मैंने आपको कहा था कि GPU पे हमें ज़्यादा आसानी होती है, ज़्यादा स्पीड होती है, तो हम GPU की पावर को कैसे ईजिली एक्सेस कर सकते हैं, और उसमें PyTorch हमें मदद करता है। और फाइनली इट इज़ ऑल्सो वेरी वेल नोन अमंग द रिसर्च कम्युनिटी, और क्योंकि इसकी फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है और स्पीड भी तेज़ है, और जस्ट लाइक वी हैव मैंशन इन द इंट्रोडक्शन दैट इट इज़ फाउंडेड बाई द फेसबुक AI रिसर्च। अदर देन डैट, जो टेस्ला की जो आपके ऑटोनोमस कार्स हैं उसकी भी जितने भी AI मॉडल्स हैं वो सारे PyTorch के ऊपर रन होते हैं। तो इसकी बहुत डिमांड है और इसकी ग्रोइंग स्पीड बहुत ज़्यादा है, और आने वाले सालों में इट वुड बी, इन माई ओपिनियन इट वुड बी नंबर वन। सो अभी तो फिलहाल बहुत टफ मुकाबला है PyTorch और टेंसर फ्लो का। टेंसर फ्लो इज फ्रॉम गूगल, PyTorch इज फ्रॉम फेसबुक मेनली। तो अब हम इसकी थोड़ी और हिस्ट्री देख लेते हैं कि जो असल में PyTorch एक और लैंग्वेज लुआ जिसको कहते हैं, उसमें एक टॉर्च लाइब्रेरी थी, उसको अब इन्होंने पूरी पाइथन में रीराइट की और उसको नाम PyTorch रख दिया, और इसमें अब हर तरह की फीचर्स इन्वॉल्व हैं। चेनर से भी इसको मोटिवेशन मिली, चेनर एक NLP लाइब्रेरी है और बिगिन इंस्पायरेशन टू PyTorch टीम। देन हमारे पास जिस तरह मैंने कहा कि एडजस्टमेंट के दौरान हमें डेरिवेटिव्स और डिफरेंशिएशन की ज़रूरत होती है, तो हम इसमें उसकी भी सपोर्ट है। हिप्स ऑटोग्रेड, इट इज़ अनदर लाइब्रेरी, एंड
PyTorch उसको यूज़ करता है. और फाइनली डायनेमिक एग्जीक्यूशन. डायनेमिक एग्जीक्यूशन से मुराद ये है कि PyTorch में अगर आप एक लाइन भी लिखें, आप उस एक लाइन को भी एग्जीक्यूट करके आउटपुट निकाल सकते हैं या उस लाइन का बिहेवियर चेक कर सकते हैं. आपको किसी पूरी ग्राफ का या यू डोंट हैव टू वेट फॉर द एंटायर ग्राफ और एंटायर कोड टू रन. यू कैन जस्ट रन ईच लाइन एंड जस्ट विजुलाइज इट्स आउटपुट. सो दिस इज अनदर बिग फीचर. अच्छा, फिर हम देख सकते हैं इसकी हिस्ट्री. ये जो थी 2017 में रिलीज हुई PyTorch स्पेसिफिकली, और बाकी भी इतने ज़्यादा आप देख सकते हैं कि फ्रेमवर्क्स हैं थियानो, कैफे, टेंसरफ्लो, लेकिन 2017 में ये मेनली रिलीज हुई. और ये थोड़ी सी इसकी मजीद इसके आप कह लें कि अचीवमेंट्स एंड अकॉम्प्लिशमेंट्स हैं. 2017 में ये फाउंडेड इन 2017. देन कैगल का जो एक इम्पॉर्टेंट कॉम्पिटिशन था वो भी PyTorch वाले ही टीम, मतलब कि जिन्होंने वो कॉम्पिटिशन विन किया उन्होंने अपना मॉडल PyTorch पे बनाया था. देन fast.ai इनदर बिग लाइब्रेरी फॉर न्यूरल नेटवर्क्स, उन्होंने अपना पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर PyTorch पे स्विच किया. पहले वो TensorFlow यूज़ और Keras यूज़ करते थे, और अब उसके बाद Uber ने भी यूज़ करते हैं, Salesforce, और फाइनली Tesla कार्स भी. अभी जो वर्जन है यहाँ पर तो 0.3 लिखा है, अभी 1.6 या 1.7 PyTorch का वर्जन चल रहा है, और विद मोर सपोर्ट देन बिफोर. और इसके जो जितने भी यूज़र्स हैं या इसकी रिसर्च कम्युनिटी, उसमें भी बहुत पाया जाता है. तो बेसिकली द पर्पज़ ऑफ PyTorch इज़ टू इम्प्लीमेंट द न्यूरल नेटवर्क्स इनटू प्रैक्टिस एंड मेक अवर ऑन एप्लीकेशन, दिस इज़ अवर कोर. तो इसके जस्ट पाइथन एंड नम पाई असल में एक और आप कह लो लाइब्रेरी है जो कि मैट्रिसेस और मैथमेटिकल टूल्स के साथ यूज़ की जाती है. तो PyTorch के साथ उसका आप कह लो कि लिंक है, और NumPy की जितनी भी रिसोर्सेज हैं वो PyTorch के साथ ईजिली इंटरकोनेक्ट हो सकती है. तो दैट्स अनदर गुड फीचर. फाइनली डायनेमिक एग्जीक्यूशन जस्ट लाइक आई मैंशन प्रीवियसली, और फाइनली इट इज़ ऑल्सो बेस्ट फॉर द रिसर्च एंड प्रोटोटाइपिंग. इसमें हम सिंपल कोड्स के साथ अच्छे खासे बड़े बड़े न्यूरल नेटवर्क्स बना सकते हैं, तो उसमें भी ये हमारी हेल्प करता है. और हम रिसर्च कम्युनिटी इसमें इजीली मॉडिफिकेशन करके अपनी रिसर्च का कोड लिख सकती है, और क्योंकि इसके अंदर आप कह लो कि कोड लिखना बहुत आसान है और प्रिडिक्ट करना और डिबगिंग करना भी बहुत आसान है. तो दीज आर द रीजंस फॉर दिस. फाइनली लेट्स जस्ट समराइज ऑल द थिंग्स. PyTorch is Python machine learning library initiated by Facebook AI research community or company, and then it was founded in 2017. And the main feature is that it's dynamic and also very Pythonic. Pythonic means कि ये Python की तरह है. और अगर किसी को Python भी नहीं आती तो उसका भी मसला नहीं है. Python is just like a MATLAB. उससे ज़्यादा है, लेकिन MATLAB की तरह simple commands भी आप लोग देख सकते हैं उसमें. तो let's get started with the PyTorch. सबसे पहले जो हमारे पास एक मेन यूनिट है जिसमें PyTorch काम करता है अपने डेटा के साथ, उसको टेंसर कहते हैं. टेंसर इज अगेन, अगर हम अपनी एग्जांपल को देखें जो हमने मैट्रिक्स डिफाइन किया था कि इस मैट्रिक्स की वेट्स को एडजस्ट करना है, बेसिकली वो मैट्रिक्स इन टेंसर्स में स्टोर होंगे. सो बेसिकली टेंसर इज एन डायमेंशनल मैट्रिक्स, उसको स्केलर भी कह सकते हैं. अगर फॉर एग्जाम्पल मेरा 3.14 मैंने टेंसर में बनाना है, तो मैं सिंपल कोड में क्या लिखूंगा, सबसे पहले मैं लाइब्रेरी इंपोर्ट करूंगा इंपोर्ट टॉर्च, देन मैं एक सिंपल वेरिएबल बनाऊंगा pi इज इक्वल टू टॉर्च डॉट टेंसर, अंदर वो वैल्यू डाल दूंगा जिसका मैंने टेंसर बनाना है. और अगर मैं प्रिंट करूँ तो आंसर क्या आएगा जो कमेंट हुआ है 3.1400. सो दिस इज हाउ ईजी इज टू यूज द टेंसर. इसी तरह अब टेंसर स्केलर भी हो सकता है, टेंसर वेक्टर भी हो सकता है. अगर मैंने 3, 4, 8 की सिंगल वन डायमेंशनल एरे बनानी है, उसके लिए मैं सिंपल क्या करूंगा, टॉर्च डॉट टेंसर 3, ब्रैकेट क्लोज. तो सिंपल इस तरह. इसी तरह मैं 2D भी बना सकता हूं, मतलब कि 2 columns 3 rows, मैं सिंपल टॉर्च डॉट टेंसर 2, 3. मैं उनको अंदर बता दूंगा कि इसके अंदर आप क्या फीड करना चाहते हैं, वो भी कर सकते हैं. और अगर मैं सिंपल उनको साइज बता दूं कि मुझे 2 rows and 3 columns चाहिए, तो सिंपल 2, 3 से भी वो मैट्रिक्स अगर आप देखें प्रिंट हो सकता है. तो टेंसर इज बेसिकली द यूनिट फॉर द डेटा इन PyTorch, जिसके अंदर सारे मैट्रिक्स इमेजेस ये स्टोर होते हैं, इट इज नथिंग एल्स. और इसको हम टेंसर को दूसरे का क्या कहते हैं, एन डायमेंशनल एरे. इसी तरह अगर ज्यादा रैंक हो जाए, डायमेंशन बढ़ जाए, तो फिर हम उसको टेंसर ही कहते हैं. पहले हम मैट्रिक्स कहते थे, वेक्टर कहते थे, स्केलर कहते थे, लेकिन अगर डायमेंशन ज़्यादा हो जाए हमारे डेटा की तो हम उसको टेंसर कहते हैं.
और उसको अगर हम बनाना चाहें तो सिंपल 2, 2, 3 कर दें तो उसका आंसर आप देख सकते हैं। तो अब हमारे पास डिफरेंट ऑपरेटर्स हैं, मतलब कि पाई टॉर्च न्यूरल नेटवर्क को बनाने के लिए ही यूज़ हुई। तो अब हम जो न्यूरल नेटवर्क्स में मेजर कंपोनेंट्स यूज होते हैं, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, एडिशन और डिफरेंट चीज़ें, वो हम सिंपल कमांड से कर सकते हैं। तो एक और एग्जाम्पल है, सबसे पहले लाइब्रेरी इम्पोर्ट की, एक्स एक और वेरिएबल बनाया टॉर्च डॉट टेंसर, एक और वाई वेरिएबल बनाया उस और टॉर्च डॉट रैंड, रैंड मीन्स रैंडम, मैं रैंडम वैल्यूज उसमें डाल दो। और फिर हमने सिंपल क्या किया, उनको ऐड भी किया, उसको प्रिंट करेंगे तो सिंपल आंसर आ जाएगा। उसको मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं बाय टॉर्च डॉट एमएम फॉर मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन ए कॉमा बी, तो इसका रिजल्ट ये मल्टीप्लाई करके प्रिंट करवा देगा। तो इट इज़ वेरी सिंपल, जस्ट लाइक अ मैटलैब। आप देख सकते हैं इसमें मैटलैब जैसी ही चीज़ें हैं, तो आप मुझे नहीं लगता कि ये ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। अब GPU मेन इंपॉर्टेंट रीजन ये है कि हम सारा अपना जो प्रोसेसिंग है वो हम GPU पे लोड करना चाहते हैं। जो आपने रीजन देखी कि GPU पे क्यों तेज काम करता है, तो उसके लिए सिंपल एक कमांड है कि x, अगर मैंने बना दिया एक टेंसर, मैं सिंपल क्या लिखूंगा, एक्स डॉट क्यूडा, बस जो आप देख सकते हैं, इफ ब्लॉक के अंदर आप देख सकते हैं x इज इक्वल टू एक्स डॉट क्यूडा, नाउ द होल टेंसर इज अपलोडेड ऑन GPU। अब जो भी प्रोसेसिंग होगी या जो भी इसकी मैट्रिक्स एडिशन मल्टीप्लिकेशन होगी वो GPU परफॉर्म करेगा, और आपको पता है GPU इज क्वाइट फास्टर देन द ऑर्डिनरी CPU इन प्रोसेसिंग। तो इसकी अब समरी देख लेते हैं। टेंसर इज जस्ट लाइक अ मल्टी डायमेंशनल एरे और यू कैन से एन डायमेंशनल एरे। फाइनली देन वी हैव डिफाइंड एंड वी आर नाउ वी नो दैट हाउ वी कैन मेक स्केलर वेक्टर एंड मैट्रिक्स एंड टेंसर इन द सेम विद डिफरेंट डायमेंशन। And finally, we can use simple this command torch.tensor to create a tensor and just give it a shape in order to get our own custom dimension tensor. So, ये इसकी summary थी। और अब जिस तरह हमने दूसरी चीज़ देखी कि हमें derivatives निकालने होते हैं, तो AutoGrad is another important module in PyTorch that is used for this derivative process and we can just use it. और finally, थोड़ी सी हम refresh कर लेते हैं अपनी थ्योरी कि अगर फॉर एग्जाम्पल मेरे पास y इज इक्वल टू 2x हो, तो उसका डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x क्या होगा, 2 होगा। सिमिलरली इफ वी हैव मल्टीपल फंक्शन जिसके अंदर x1, x2, xn हो, तो हम पार्शियल डेरिवेटिव्स लेते हैं, dy विद रिस्पेक्ट टू फर्स्ट वेरिएबल, dy डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू सेकेंड वेरिएबल, dy बाय अप टू dxn। सो इट इज द ग्रेडियंट ऑफ y विद रिस्पेक्ट टू दीज वेरिएबल्स। तो ये आपको नॉमिनक्लेचर याद होना चाहिए कि जो x है ये हमारा वेरिएबल है, y जो है हमारा पास आउटपुट है, तो इस आउटपुट का विद रिस्पेक्ट टू x वेरिएबल हम डेरिवेटिव लें तो क्या आंसर आता है। सो नाउ जस्ट यूज इट इन अवर पाई टॉर्च। सो इट्स अगेन टॉर्च डॉट ऑटोग्रेड मॉड्यूल है जो ग्रेडियंट ग्रेड फॉर ग्रेडियंट। और वेरिएबल जिस तरह मैंने कहा y इज इक्वल टू 2x, सो x इज अवर वेरिएबल। तो जिस चीज़ का हमने ग्रेडियंट्स निकालने हैं या जिस चीज़ के हमने जिसको हमने वेरिएबल की तरह ट्रीट करने हैं, तो उसको हमने पाई टॉर्च में भी एज अ वेरिएबल ही उसको हमने डिफाइन करना होगा। सो दिस इज अनदर इम्पॉर्टेंट रिक्वायरमेंट। तो अब वेरिएबल कैसे डिफाइन करते हैं, सिंपल इसकी कमांड्स हैं इम्पोर्ट टॉर्च अगेन द मेन लाइब्रेरी, देन हमने ऑटोग्रेड से वेरिएबल इम्पोर्ट किया। वेरिएबल एक और आप कह लो हैम्पर क्लास है जो कि हमें अभी वेरिएबल डिफाइन करने में हेल्प करेगी। तो एक एक्स वेरिएबल बनाया मैंने, उसकी वैल्यू क्या रखी एक्स की, 11.2 अगर आप देख सकते हैं। टॉर्च डॉट फ्लोट टेंसर, पहले मैंने सिंपल टेंसर लिखा था जो कि इंटीजर वैल्यूज थी, अब मैंने फ्लोट टेंसर, और साथ ही मैंने रिक्वायर्स ग्रेड का जो फ्लैग है वो मैंने ट्रू कर दिया। इसका मतलब है कि अब मेरा कोड जहाँ भी एग्जीक्यूट होगा ये एक्स के साथ उसका ग्रेडियंट की फीचर भी ऑन रखेगा, तो एक्स का वेरिएबल का ग्रेडियंट भी ये निकालता रहेगा। अब मैंने नीचे देखा वाई इज इक्वल टू 2x लिख दिया, अगर मैं अब एक्स प्रिंट करूँ, एक्स मेरे पास क्या है 11.2, सिंपल जो आपको कमेंट्स में नजर आ रहा है ये आउटपुट आएगी। सिमिलरली मैं जब वाई प्रिंट करूंगा तो 2 × 11.2 क्या आएगा 22.4। इसी तरह अब मैं एक्स डॉट डेटा वाई डॉट डेटा, मतलब कि अगर उसका खाली में डेटा का कॉम्पोनेंट देखो तो वही टेंसर है। अब मैं चाहता हूँ मैं इसका डेरिवेटिव निकालूँ, तो यही पाइटॉर्च हमारे लिए बहुत इजी कर देता है कि खुद हम डेरिवेटिव नहीं निकालते बल्कि हम सिंपल कमांड्स यूज करते हैं लाइक वाई डॉट बैकवर्ड। अब वाई डॉट बैकवर्ड से होगा क्या, जो वाई का डेरिवेटिव है ना विद रिस्पेक्ट टू एवरी वेरिएबल, जो जो वाई में प्रेजेंट था, इस केस में तो खाली एक्स है ना,
तो आंसर को निकाल देगा। और अब अभी जब मैं प्रिंट एक्स डॉट ग्रेट करूंगा ना, तो आंसर टू आएगा। लेकिन अगर आप पहले देखें, वाई डॉट बैकवर्ड से ऊपर भी मैंने एक्स डॉट ग्रेट प्रिंट कराया था, उधर वो नन आंसर दे रहा है। इसीलिए नन दे रहा है क्योंकि उसने अभी वाई डॉट बैकवर्ड किया ही नहीं है। तो दिस इज अनदर इंपॉर्टेंट स्टेप दैट वी विल बी यूजिंग फॉर एडजस्टिंग अवर वेट्स ऑफ द न्यूरल नेटवर्क। सो अब हम समरी इसकी देख ली है हमने। ऑटो ग्रेट प्रोवाइड्स जस्ट अ डिफरेंशिएशन टूल फॉर अस, और वेरिएबल इज अ रैपर अराउंड टेंसर एंड इट विल बी एबल टू रिकॉर्ड इट्स डेरिवेटिव्स अलोंग द एग्जीक्यूशन। अब हमने फाइनली अपनी प्रैक्टिकल एग्जाम्पल की तरफ मजीद हम क्लोज जा रहे हैं। नाउ वी विल सी हाउ टू हैंडल डेटा सेट्स। तो अब हमने कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस या की टर्म्स याद रखनी है जो हम बार बार अब यूज करेंगे। वट इज डेटा सेट? डेटा सेट इज द कलेक्शन ऑफ इमेजेस जिसके ऊपर मैंने अपना न्यूरल नेटवर्क ट्रेन करना है। सो इट इज कलेक्शन ऑफ ट्रेनिंग एग्जाम्पल्स। देन वी हैव ईपॉक्स। ईपॉक्स मतलब कि अब मेरे पास फॉर एग्जाम्पल 500 इमेजेस हैं। जब मैं 500 इमेजेस के जरिए से अपना न्यूरल नेटवर्क एडजस्ट कर लूंगा, तो इसको कहेंगे कि मेरा वन ईपॉक हो गया है। सो वन पास ऑफ द एंटायर डेटा सेट थ्रू योर मॉडल फॉर एडजस्टमेंट प्रोसेस, फॉर ट्रेनिंग प्रोसेस इज वन ईपॉक। फाइनली बैच, बैच आप कह लो एक सबसेट है ट्रेनिंग ट्रेनिंग डेटा का या डेटा सेट का। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास 100 इमेजेस हैं और मैं कहता हूँ मेरा बैच 50 का है, तो हाउ मैनी बैच विल आई हैव? आई विल हैव टू बैचेस विच विल बी इक्वलिंग 100 इमेजेस। तो बैच इज जस्ट अ सबसेट, अ सबसेट ऑफ ट्रेनिंग एग्जाम्पल्स पास थ्रू योर मॉडल एट अ टाइम। जिस तरह आपने देखा कि हमारे जीपीयू में पैरेललिज्म की ऑप्शन थी, पैरेलल में चीजें जा सकती थी। तो दैट्स द सेम रीजन दैट वी आर कमिंग अप विद द बैचेस, कि मैं एक इमेज को एट अ टाइम नहीं दे रहा एडजस्ट के लिए। आई एम गिविंग 10 इमेजेस, 50 इमेजेस एट अ टाइम, सो दैट माई कंप्यूटेशनल टाइम इज डिक्रीज। और फाइनली एक आइट्रेशन को क्या क्या डिफाइन करते हैं? सिंगल पास हुआ बैच। एक बैच जब न्यूरल नेटवर्क से गुजरता है उसकी एडजस्टमेंट के लिए, तो उसको हम कहते हैं इट इज अ सिंगल बैच और सिंगल पास ऑफ अ बैच। सो अब सिंपल एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। अगर मेरे पास एक डेटा सेट है जिसमें 1000 इमेजेस हैं, मैं वन ईपॉक करूंगा, तो इनडायरेक्टली 1000 इमेजेस जब न्यूरल नेटवर्क में से पास होंगी तो वन ईपॉक कंप्लीट होगा। एंड अगर मैं बैचेस में काम करूं, अगर मैं बैच साइज 50 बनाऊं, तो हर बैच 50 का होगा। और फिर कितने आइट्रेशन जाएंगी? 50 × 10 = 500 एंड अगेन 50 × 10 = 500। सो टोटल आई विल रिक्वायर 20 आइट्रेशन टू कंप्लीट वन ईपॉक, एंड वन ईपॉक मीन्स कंप्लीट पास थ्रू अवर डेटा सेट। तो अब फ्लो डायग्राम देखते हैं। सर ये यस ईपॉक को थोड़ा सा दोबारा रिपीट करते हैं क्योंकि चैट में आ रहा है इसके बारे में क्यूरी। जी और जी इसके अलावा एक क्वेश्चन है कि टॉर्च रैंड एंड टॉर्च रैंड डीएन में क्या डिफरेंस है, तो काइंडली इसे भी एक्सप्लेन कर दें। ठीक है। तो अगर हम मैं दोबारा से स्लाइड प्रेजेंटेशन मोड में ले आता हूँ, कि सबसे पहले हम रैंड एन और रैंड में जो फर्क है वो यही है कि एन फॉर एन डायमेंशन, और रैंड आप कह लें कि मेरे ख्याल से किसी स्पेसिफिक उसके लिए 2D के लिए वो यूज होगा। लेकिन अगर हम 2D से ज्यादा डायमेंशन यूज करना चाहें तो हम रैंड एन यूज करते हैं। और इसकी इसकी जो मजीद स्पेसिफिक डिटेल्स के लिए आप इसकी आप देख सकते हैं उसकी मैनुअल और डॉक्यूमेंटेशन। लेकिन मेजर रीजन जो है इट इज 2D 1D, और अगर 2D से आप एक्सीड कर रहे हो तो देन वी विल यूज एन डायमेंशनल रैंडम फंक्शन। और आफ्टर दैट आवर क्वेश्चन अबाउट ईपॉक। ईपॉक से अगेन मुराद ये है कि अगर मेरे पास 500 इमेजेस हैं, तो मैं अपने न्यूरल नेटवर्क को एडजस्ट करने के लिए ये 500 इमेजेस जब कंप्लीट हो जाएंगी तब मेरा एक ईपॉक कंप्लीट होगा। तो जब मेरा डेटा सेट कंप्लीट न्यूरल नेटवर्क में से गुजर जाएगा एडजस्टमेंट प्रोसेस या ट्रेनिंग प्रोसेस के दौरान, तब मेरा वन ईपॉक कंप्लीट हो जाएगा। सो आई होप दिस पॉइंट विल बी क्लियर नाउ। सो एट द एंड आई विल अगेन बी कवरिंग ऑल ऑफ द क्वेश्चंस एंड आंसर। सो और अगर किसी का कोई और भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे इसी तरह बता सकते हैं जिस तरह अभी आपने मुझे बता दिया। सो लेट्स प्रोसीड इटरेशन एंड देन वी हैव आल्सो एक्सप्लेन द एग्जाम्पल। सो नाउ इट इज अवर फाइनल फ्लो डायग्राम, कि अब जो थ्योरी में हमने सीखा उसको अब पाइटॉर्च में क्या स्टेप्स होंगे मेजर जो हम यूज करेंगे। सबसे पहले हम लोड द डेटा सेट। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल जस्ट यूज द डेटा सेट जो हमने स्टोर किया होगा और जिसके ऊपर हमने न्यूरल नेटवर्क को ट्रेन करना है, तो उसको लोड करना है। तो वो हम देखेंगे लोड कैसे होता है।
Then we will read the data set in which some other functions like pre-processing will be involved. हमने उन सारों को एक स्टैंडर्ड फॉर्म में लाना है, उसकी हमने थोड़ी सी प्री प्रोसेसिंग करनी है, जिसमें आप कह लो ऑगमेंटेशन होगी, नॉर्मलाइजेशन होगी, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे. और देन अगेन नॉर्मलाइजेशन ऑफ द डेटा सेट यूजिंग टॉर्च विजन. टॉर्च विजन इज अगेन कॉम्पोनेंट ऑफ अ टॉर्च. सो हम दो लाइब्रेरीज यूज करते हैं. टॉर्च विजन इज मेनली फॉर कंप्यूटर विजन, विजन के काम से रिलेटेड. एंड देन अगेन वी हैव टॉर्च. फाइनली जब हमने अपना डेटा सेट रेडी कर लिया न्यूरल नेटवर्क को देने के लिए, तो उससे पहले हमने न्यूरल नेटवर्क को भी डिफाइन करना है. एंड इट इज कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क बेसिकली विच वी विल बी यूजिंग. इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में हम सिंपल एक बिल्ट इन न्यूरल नेटवर्क यूज करेंगे, हम इसकी कस्टम डेफिनेशन पे नहीं जाएंगे उसके लिए, फिर हम क्योंकि वो जो है थोड़ा सा एडवांस टॉपिक है. देन अगेन वी विल डिफाइन अवर लॉस फंक्शन, कि हमने अपने न्यूरल नेटवर्क का लॉस फंक्शन कैसे यूज करना है. अगर हम पिछली कैट वाली एग्जाम्पल देखें, हमारा लॉस फंक्शन जो था सिंपल मीन स्क्वेयर एरर था, सिंपल प्रिडिक्शन माइनस एक्चुअल का होल स्क्वेयर, दैट वॉज अवर लॉस फंक्शन ड्यूरिंग द एग्जाम्पल. जब हमारे पास सारी चीजें रेडी हो जाएंगी, देन वट वी विल डू, वी विल जस्ट यूज द ट्रेनिंग. ट्रेनिंग में हम देखते हैं कि इंपॉर्टेंट स्टेप्स क्या है. मेनली आपको याद होना चाहिए कि इट इज जस्ट द एडजस्टिंग ऑफ द वेट्स, सो दैट अवर नेटवर्क लर्न्स द एग्जैक्ट डेटा सेट एंड देन इट विल बी एबल टू परफॉर्म गुड ऑन द टेस्ट डेटा सेट. हम ये भी देखते हैं कि टेस्ट और नॉर्मल ट्रेन डेटा सेट में क्या फर्क है आगे. देन वी हैव टू रिपीट द स्टेप. द ट्रेनिंग स्टेप शुड बी रिपीटेड अंटिल अवर लॉस फंक्शन इज मिनिमाइज्ड, और यू कैन से इट इज जीरो. तो हम यही करेंगे, अपने एडजस्टिंग करेंगे जब हमारा लॉस फंक्शन कम से कम हो जाएगा, और फिर हम उसकी एक्यूरेसी या आप कह लो उसकी परफॉर्मेंस कैसे देखेंगे, हम उनको टेस्ट डेटा सेट के ऊपर यूज करेंगे. नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन टेस्ट डेटा सेट एंड ट्रेन डेटा सेट. जो डेटा सेट नेटवर्क ने देखा है या उसके ऊपर वो एडजस्ट हुआ है, वो ट्रेन डेटा सेट है. और टेस्ट डेटा सेट वो इमेजेस होंगी या वो डेटा होगा जो न्यूरल नेटवर्क ने ट्रेनिंग नहीं की उससे, इट हैज जस्ट यूज्ड टू प्रिडिक्ट ऑन दोस डेटा. उसके ऊपर वो बैकवर्ड पास या डेरिवेटिव्स उन डेटा के कॉरेस्पॉन्डिंग कैलकुलेट नहीं हुए. तो दिस इज द इंपॉर्टेंट मेट्रिक दैट वी शुड बी यूजिंग. सो क्योंकि ट्रेनिंग डेटा पे अच्छा परफॉर्म करना इतनी अच्छी बात, मतलब कि अच्छी बात तो है, लेकिन इतनी आप कह लो कि कमाल की बात नहीं है, क्योंकि वो तो नेटवर्क ने खुद सीख लिया था उसी को देख देख कर. लेकिन टेस्ट डेटा पे अच्छा परफॉर्म करना बेसिकली शोज दैट द न्यूरल नेटवर्क इज नाउ फुली जनरलाइज्ड एंड इट इज एबल टू वर्क इन योर ऑन एप्लीकेशन. और फाइनली दिस इज आवर होल प्रोसेस. सो नाउ जस्ट लुक इनसाइड द ट्रेनिंग लूप, दैट व्हाट हैपेंस इन अ ट्रेनिंग लूप. जो अगर आप पिछले देखें जो ट्रेन द नेटवर्क है, अब हम उसको एक्सप्लेन करने जा रहे हैं. ट्रेनिंग में अगेन जो हमने कैट फॉर एग्जांपल देखी थी वही यहाँ रिपीट हो रही है. इनपुट, देन वी विल हैव आवर प्रिडिक्शन. प्रिडिक्शन के बाद हमारे पास लॉस होगा. लॉस में दो चीजें जाएंगी, एक एक्चुअल रिजल्ट और एक हमारे नेटवर्क की आउटपुट. दोनों का माइनस होगा. अगर हम सिंपल एग्जांपल में देखें, दे विल बी जस्ट सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम ईच अदर. एंड देन यूजिंग दिस वी विल कैलकुलेट इट्स ग्रेडियंट एंड वी विल जस्ट एक ऑप्टिमाइजर होगा, और ऑप्टिमाइजर की मदद से हमारे वेट्स एडजस्ट होंगे. और इसी तरह ये प्रोसेस आइट्रेशन रिपीट होगा कब तक, जब तक हमारा लॉस फंक्शन या हमारे मैट्रिक्स की वेट्स, न्यूरल नेटवर्क की वेट्स ऐसे ऑप्टिमाइज या ऐसे एडजस्ट नहीं हो जाते कि वो सारी चीज़ें को लर्न कर ले. एंड वट इज ऑप्टिमाइजर. ऑप्टिमाइजर आप इसको इस तरह समझ सकते हैं, इट इज जस्ट अ वे ऑफ एडजस्टिंग. डिफरेंट रिसर्च पेपर्स और डिफरेंट मेथड्स हैं जिस जो ऑप्टिमाइजर होते हैं. तो हमारे पास एडम ऑप्टिमाइजर्स और डिफरेंट मोमेंटम और स्टोकास्टिक ग्रेडियंट डिसेंट, ये डिफरेंट तरीके से एडजस्टमेंट टेक्निक्स हैं. तो इसको हम एज अ सिंपल वे इस तरह देख सकते हैं. सो ट्रेनिंग लूप, अब कोड में कैसी होती है वो भी देख लेते हैं. कि सिंपल ये पांच लाइनें, इसके अंदर सारी ट्रेनिंग प्रोसेस हो रही है पाइटॉर्च के अंदर. तो इतना ईजी है. सबसे पहले हम मॉडल के अंदर इनपुट आर्गुमेंट में क्या चीज आ रही है, ट्रेन बैच द इमेजेस, जिसके ऊपर वो ट्रेन होगा वो मॉडल के ऊपर जाएगी. मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन मॉडल से पार्स होगी और आउटपुट बैच आ जाएगा. आउटपुट बैच मीन द प्रिडिक्शन. फिर हमने लॉस निकालना है. लॉस इज जस्ट कंपेयरिंग द प्रिडिक्शन विद द एक्चुअल वैल्यू.
तो अगर आप देख सके तो हमने लॉस इज इक्वल टू लॉस फंक्शन, और लॉस फंक्शन में अब दोनों चीजें जा रही हैं, एक एक्चुअल आंसर और एक प्रिडिक्टेड आंसर, उनका जो लॉस होगा वो कैलकुलेट होगा और हम इसी को मिनिमाइज करना चाहते हैं. नाउ वी जस्ट नीड टू कैलकुलेट द डेरिवेटिव्स ऑफ दैट लॉस सो दैट वी कैन एडजस्ट अवर वेट्स. उससे पहले हम एक और काम करते हैं, ऑप्टिमाइजर डॉट जीरो ग्रेड. इट बेसिकली क्लियर द प्रीवियस ग्रेडियंट्स, मतलब कि इससे जो पिछली आइट्रेशन में जो ग्रेडियंट्स कैलकुलेट हो चुके थे ये उसको जीरो कर देता है, और जीरो करनी भी चाहिए. और उसके बाद फाइनली लॉस डॉट बैकवर्ड, ये वही बैकवर्ड है जो हमने अपनी सिंपल y इज इक्वल टू 2x की एग्जाम्पल में देखा था पाइटॉर्च में, कि बैकवर्ड करने से ग्रेडियंट्स कंप्यूट हो जाते हैं ऑटोमेटिकली ये लाइन एग्जीक्यूट करने से. और फाइनली ऑप्टिमाइजर डॉट स्टेप, स्टेप से मीनिंग वो वेट्स एडजस्ट कर लो अकॉर्डिंग टू दिस पास, जो वेट्स एडजस्ट होने थे वो कर लो. तो ऑप्टिमाइजर डॉट स्टेप के बाद हमारे वेट्स जो है उस पर्टिकुलर आइट्रेशन के लिए एडजस्ट हो जाते हैं या चेंज हो जाते हैं या अपडेट हो जाते हैं. सो दिस इज ऑल अबाउट अवर ट्रेनिंग एल्गोरिथम. सो लेट्स जस्ट मेक अ सिंपल क्लासीफायर यूजिंग पाइटॉर्च. तो अब पहले स्टेप क्या होगा, इम्पोर्ट लाइब्रेरीज, और लाइब्रेरीज में इम्पोर्ट टॉर्च, टॉर्च विजन, ट्रांसफॉर्म्स जो कि प्री प्रोसेसिंग में यूज होते हैं, और इम्पोर्ट मैटप्लॉटलिब जो कि प्लॉटिंग के लिए यूज होता है. सो हम देखते हैं इसको वन बाय वन कैसे होगा. और नेक्स्ट स्टेप इज एक्सेस द डेटा सेट, बट आई थिंक वी शुड बी डूइंग दिस लाइव नॉट इन द स्लाइड्स. सो लेट्स गो टू द कोड. सो मैंने कोड पहले से ओपन किया हुआ है, ये मैं आपको सारा एक्सप्लेन कर दूंगा कि हाउ यू कैन मेक इट वर्क फॉर यूर सेल्फ. सो इसको मैं थोड़ा सा, तो आई होप नाउ एवरीथिंग विल बी विजिबल. क्लियर नजर आ रहा है सर? एक क्वेश्चन है चैट में. जी जी दैट व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन ईपॉक एंड स्टेप्स इन ईपॉक, डज द स्टेप्स इन ईपॉक मींस बैच? स्टेप्स ईपॉक तो वो था कि होल डेटा सेट के ऊपर हमारे नेटवर्क एडजस्ट हो जाए, और स्टेप मेरे ख्याल से हम आइट्रेशन की बात कर रहे थे कि एक बैच, जब एक बैच या पोर्शन ऑफ द डेटा सेट जब हमारे नेटवर्क में से गुजरता है एडजस्ट के लिए, एडजस्टमेंट के लिए, उसको हम वन आइट्रेशन कहते हैं. तो स्टेप मेरे ख्याल से एज सच कोई टर्म नहीं है. मेरे ख्याल से अगर आप वो कमांड की स्टेप की बात करी थी ऑप्टिमाइजर डॉट स्टेप, उसका मतलब ये है कि हमारे वेट्स जो हैं एडजस्ट हो जाएं, मतलब जो ग्रेडियंट्स कैलकुलेट हो चुके हैं बेसिकली. अगर हम मैं आपको दिखा सकूं, ये जो लास्ट जो स्टेप लिखा हुआ है एडजस्ट द वेट्स, डब्ल्यू टी प्लस वन इज इक्वल टू डब्ल्यू टी माइनस द ग्रेडियंट्स, ये स्टेप कौन परफॉर्म करता है? ऑप्टिमाइजर डॉट स्टेप वाली लाइन. तो ये मेरे ख्याल से आई होप इट विल बी क्लियर नाउ. सो आपको ये अब ये कोड सही नजर आ रहा है, जूम्ड इन है काफी या क्लियर नहीं है? एक्सक्यूज मी, क्लियर है? इट इज अच्छा, विजिबल है. ओके, सो लेट्स स्टार्ट विद द प्रैक्टिकल कोड. सो बहुत इजी, जस्ट लाइक अ मैटलैब. फर्स्ट स्टेप इज इंपोर्टिंग द रिक्वायर्ड लाइब्रेरीज. हमने लाइब्रेरीज इंपोर्ट करनी है, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट लाइब्रेरीज यूज हो रही है. इंपोर्ट टॉर्च डॉट न्यूरल नेटवर्क डॉट फंक्शनल एज एफ. इसके अंदर डिफरेंट हमारे पास लॉस फंक्शंस भी होते हैं, हमारे पास एक्टिवेशन फंक्शंस भी होते हैं जो हम आगे यूज करेंगे. और इंपोर्ट टॉर्च द होल इंपॉर्टेंट लाइब्रेरी जो मेन पाइटॉर्च की लाइब्रेरी है. इंपोर्ट टॉर्च डॉट एन एन एज एन एन. एन एन में और भी चीज़ें होती हैं, मसलन आप न्यूरल नेटवर्क कैसे डिफाइन करने हैं, हमारी लेयर्स कौन सी हैं, जो मैक्स पूलिंग, कॉन्वोल्यूशन लेयर्स, ये सारा इसके अंदर एग्जिस्ट करती है. फिर हमारे पास टॉर्च डॉट ऑप्टिम एज ऑप्टिम और ऑप्टिम फॉर ऑप्टिमाइजर. इसका मतलब वही है कि हमने जो डिफरेंट एडजस्टमेंट टेक्निक्स हैं वो इसमें से हम सेलेक्ट कर सकते हैं. और फिर हमारे पास लर्निंग रेट स्केड्यूलर होता है, जो एडवांस टॉपिक है, जो कि मैंने इसमें यूज़ नहीं किया लेकिन यहाँ पर मैंने वैसे ही इंपोर्ट किया हुआ है. तो लेकिन इसका यूज़ ये होता है कि ईपॉक्स के साथ साथ हमारा लर्निंग रेट भी डिक्रीज होता है, लेकिन इट्स नॉट द टॉपिक फॉर टुडे. और फिर नमपाई है हमारे पास, और फिर नमपाई अगेन मैट्रिक्स टूल्स और मैट्रिसेस वगैरह से खेलने के लिए. देन वी हैव टॉर्च विजन स्पेसिफिकली फॉर कंप्यूटर विजन, विजन रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए टॉर्च विजन. और टॉर्च विजन से हम डेटा सेट्स, मॉडल्स, ट्रांसफॉर्म्स, ये सारी चीज़ें हम यूज़ करेंगे. और फिर मैटप्लॉटलिब
matplotlib again for the plotting. Then we have time library. Time basically हम देखना चाहते हैं कि कितने time में हमारा training process complete हुआ और ये सारा हुआ. Then we have OS. OS just used for moving things, folders से एक दूसरे से दूसरे folders. और फिर हमारे पास copy. Copy means copying from one memory point to another memory point. और नीचे interactive session matplotlib के लिए. अब पहला step, अगर हम हर चीज़ को अपने फ्लो चार्ट के साथ कंपेयर करेंगे जो हमारा फ्लो चार्ट था. सो लेट्स जस्ट गो अगेन. सो ये हमारा फ्लो चार्ट था. तो पहला स्टेप था लोड द डेटा सेट. तो इस पर्टिकुलर एग्जांपल में हम बनाएंगे मास्क क्लासिफायर. तो मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे जो इस प्रॉब्लम में बाइनरी क्लासिफिकेशन हम यूज़ करेंगे और वो है सिंपल मास्क क्लासिफिकेशन कि एक बंदे ने मास्क पहना हुआ है या नहीं पहना हुआ. ये हम न्यूरल नेटवर्क को सिखाने जा रहे हैं. तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक फोल्डर है डेटा सेट का, उसके अंदर मेरे पास ट्रेन का फोल्डर है और एक वैलिडेशन का फोल्डर है. अगर मैं ट्रेन का फोल्डर खोलूं तो मेरे पास दो मजीद फोल्डर्स हैं, मास्क एंड नो मास्क. सो व्हाट्स बेसिकली इन द मास्क? इन द मास्क देयर आर पिक्चर्स ऑफ द पर्सन एंड ऑफ द पीपल हु आर एक्चुअली वेयरिंग द मास्क. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसको खोलता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये डिफरेंट इमेजेस हैं वो लोग जिन्होंने मास्क पहना हुआ है. क्योंकि एट द एंड हमने लर्निंग करवानी है, न्यूरल नेटवर्क ने डेटा के ऊपर लर्न होना है. तो मैंने इस तरह का डेटा सेट प्रिपेयर करना है. तो ये प्रिपेयर्ड होगा हमारे पास पहले से. और इसी तरह मेरे पास अगर मैं आपको नो मास्क की इमेजेस दिखाऊँ, इसमें वो इमेजेस हैं जिन्होंने मास्क नहीं पहना. सो नाउ अब कंप्यूटर और न्यूरल नेटवर्क के पास दोनों डेटा सेट्स हैं. सो नाउ इट विल बी एबल टू डिफरेंशिएट बिटवीन देम. और फिर एट द एंड मैं आपको एक डेमो वीडियो भी दिखाऊंगा जो इसकी एप्लीकेशन यूज हो सकती है. सो दिस इज आवर डेटा सेट फॉर टुडे. और अब हम जाते हैं कोड के ऊपर. सिंपल, मैंने अगर मैं फ्लो चार्ट पे देखूं, वी हैव टू लोड द डेटा सेट. मतलब मैंने अपने कोड के अंदर डेटा सेट को लोड करना है. तो सबसे पहले ऊपर वाले स्टेप में प्री प्रोसेसिंग हो रही है, इसको हम थोड़ी देर बाद देखते हैं. इधर आप अगर आप देखें डेटा डायरेक्टरी सिंपल एक वेरिएबल और लोडिंग द डेटा सेट. इस तरह हम डेटा सेट लोड करते हैं जब हमारे पास इस फॉर्मेट में डेटा सेट पड़ा हो. और इस फॉर्मेट को ये जो अभी मैंने आपको दिखाया है कि जिसमें एक ट्रेन का फोल्डर हो, एक वैलिडेशन का फोल्डर हो, फिर ट्रेन के अंदर वो इतने फोल्डर्स हों जितने लेबल्स हों. इस केस में हमारे पास दो लेबल्स हैं या दो आउटपुट है, या तो मास्क होगा या नो मास्क होगा. अगर मेरे पास कोई तीसरी कैटेगरी होती तो यहाँ पर एक थर्ड फोल्डर उसका होता और उसके अंदर उसकी रिस्पेक्टिव इमेजेस प्रेजेंट होती. तो अब हमने सिंपल क्या करना है, इसको इस फॉर्मेट को इमेज नेट फॉर्मेट कहते हैं. जो याद है जो मैंने शुरू में बताया कि इमेज नेट चैलेंज था, उसमें जो फॉर्मेट था उस इमेज नेट डेटा सेट का, उसी फॉर्मेट को अब ये लोग यूज करते हैं और इस फॉर्मेट को अब इमेज नेट डेटा सेट कहते हैं लोग. तो इसको मैंने इमेज नेट डेटा सेट भी पहले से प्रिपेयर करके रखा हुआ है. अब मैंने इसको सिंपल लोड करना है क्योंकि इमेज नेट डेटा सेट ईजिली पाइटॉर्च में लोड हो जाता है. तो अब देख सकते हैं आप इमेज डेटा सेट सिंपल मैंने ये कमांड है टॉर्च विजन डॉट डेटा सेट्स डॉट इमेज फोल्डर. ये अभी आपको ये लग रहा होगा कि ये बहुत लंबी कमांड्स और इट्स कम्प्लेक्स, बट लेकिन जब आप दो तीन दफा कोड बनाएंगे और खुद करेंगे तो आपको ये कुछ भी नहीं लगेगा. इट्स जस्ट अ सिंपल सिंपल वे टू लोड द डेटा सेट. और इमेज फोल्डर में मैंने अब ब्रैकेट्स में क्या चीज़ देनी है, मैंने अपना पाथ देना है. पाथ मेरा डेटा डायरेक्टरी है, लेकिन मैंने अब बनाने हैं ट्रेनिंग के लिए अलग और वैलिडेशन के लिए अलग बनाने हैं. और सिंपल मैंने फिर फॉर लूप लगाई है. फॉर दो दफ़ा चलेगी और ऊपर इसकी ये कमांड है. तो पहले ट्रेनिंग के लिए चलेगी. तो अगर आप देखिए इमेज फोल्डर के अंदर os डॉट जॉइन मीन जस्ट इस ये कनेक्शन कर रहा है. मतलब इस डेटा डायरेक्टरी को डेटा सेट के बाद स्लैश ट्रेन लगा देगा ताकि मेरे पास एक दफ़ा ट्रेनिंग में यहाँ पर आ जाए. और ये एक बेसिकली एक डिक्शनरी है. ये जो इमेज डेटा सेट्स का जो वेरिएबल है ये समय एक डिक्शनरी रिप्रेजेंट कर रहा है. इसको पाइथन में डिक्शनरी कहते हैं जब कर्ली ब्रैकेट्स यूज हो रहे हो. और इसी तरह जब फॉर लूप सेकंड टाइम आएगी तो वो वैलिडेशन का फोल्डर उठाकर उसका एक डेटा सेट इमेज डेटा सेट बना देगी. अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कॉमा करके मैंने डेटा ट्रांसफॉर्म भी लिखा हुआ है कि जिस तरह हमने अगर अपनी फ्लो डायग्राम पे देखें हमने प्री प्रोसेसिंग भी करनी है. और वो ऊपर जो मैंने अभी कहा था कि हम थोड़ा स्किप करते हैं वो देखते हैं डेटा ट्रांसफॉर्म. तो जिस तरह डेटा ट्रांसफॉर्म का मकसद क्या है, मकसद ये है कि जितने भी हमारे पास इमेजेस हैं जो उन फोल्डर्स में पड़ी हैं उनको एक स्टैंडर्ड फॉर्म में लाना है.
ताकि न्यूरल नेटवर्क जब बैचेस में डेटा लेगा उनकी सिमिट्री होनी चाहिए, और उससे अलावा हमने उसकी नॉर्मलाइजेशन भी करनी है और उसकी ऑगमेंटेशन भी करनी है. फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक कैट है जो वर्टिकल नज़र आ रही है इमेज में, अब मैं उसको फ्लिप भी करना कर सकता हूँ ताकि वो वर्टिकल की बजाय हॉरिजॉन्टल इमेज में नज़र आए. मतलब कि सिंपल मैंने ट्रांसपोज ले लिया अगर आप इन आसान लफ्जों में मैं बोलूँ तो, ताकि न्यूरल नेटवर्क हर तरह की वैरायटी ऑफ डेटा से एडजस्टमेंट करे और कल को जब उसको रियल लाइफ एग्जांपल में कोई अनसीन एग्जांपल ऐसी आए कि जो उसने कभी सीखी ही ना हो, ये उसके ऊपर भी अच्छा परफॉर्म कर सके. सो दैट्स व्हाई वी डू दिस प्री प्रोसेसिंग फॉर द नंबर ऑफ रीजंस. और मेन इंपॉर्टेंट स्टेप, अपने अपने डेटा सेट को टेंसर में कन्वर्ट करना है. सो ये ट्रांसफॉर्म्स डॉट टू टेंसर, ये कमांड है. दिस इज जस्ट टू ट्रांसफॉर्म अवर एंटायर डेटा सेट इंटू अ पाइटॉर्च टेंसर, और टेंसर के ऊपर ही सारी ट्रेनिंग और वो सारा होगा. जिस तरह आपने देखा कि पाइटॉर्च में बेसिक यूनिट ऑफ डेटा ही टेंसर है, इसी तरह वैलिडेशन के लिए थोड़ी सी चेंज होगी प्री प्रोसेसिंग. वो क्या चेंज होगी कि वैलिडेशन इज नॉट अ पार्ट ऑफ ट्रेनिंग, तो हम सिंपल इसके लिए क्या यूज करेंगे, इसके लिए हम रीसाइज तो करेंगे क्योंकि हमने एक स्टैंडर्ड साइज लाना है सारी इमेजेस का, उसको टेंसर में भी कन्वर्ट करना है, उसको नॉर्मलाइज भी करना है. लेकिन हमने अच्छा नॉर्मलाइज क्यों करते हैं, नॉर्मलाइज आप कह लें कि स्टैंडर्ड डेविएशन और मीन वाली जो नॉर्मलाइजेशन होती है कि स्टैंडर्ड डेविएशन में से मीन में से माइनस करते हैं और स्टैंडर्ड डेविएशन से डिवाइड करते हैं, तो ये वो वाला नॉर्मलाइजेशन है. और इसके अंदर हमने पैरामीटर्स भी दे दिए हैं. पहला जो एरे है ये मीन की है, सेकेंड एरे जो है स्टैंडर्ड डेविएशन की है, और इसके अंदर जो तीन यूनिट्स हैं वो असल में तीन चैनल्स के लिए हैं RGB, क्योंकि हमारे पास एक नॉर्मल इमेज जो होती है वो थ्री चैनल होती है, उसमें रेड चैनल होता है, ग्रीन चैनल होता है और ब्लू चैनल होता है RGB. सो दिस इज हाउ वी नॉर्मलाइज. और ये क्वेश्चन कि हम इसी नंबर से क्यों इसको नॉर्मलाइज कर रहे हैं, हमने इमेजेस का पहले से निकाल के रखा हुआ था स्टैंडर्ड डेविएशन या मीन, उसका आंसर ये है कि हम जो मॉडल यूज कर रहे हैं वो पहले से प्री ट्रेंड है एक और डेटा सेट के ऊपर, और वो डेटा सेट इमेज नेट डेटा सेट है. तो हम इमेज नेट डेटा सेट के स्टैंडर्ड डेविएशन और मीन यूज करते हैं यहाँ पर मोस्टली इन केस ऑफ यूजिंग प्री ट्रेंड नेटवर्क. और फिर हमने सिंपल क्या करना है, इसमें हम अब फ्लिप वगैरह नहीं करेंगे क्योंकि हमने अब न्यूरल नेटवर्क को इसमें ट्रेनिंग नहीं करवानी. सो लेट्स जस्ट एग्जीक्यूट ऑल दिस फाइल्स वन बाय वन. सबसे पहले मैंने लाइब्रेरीज इंपोर्ट की, उसके बाद मैंने ये इंपोर्ट कर दिया. ये मैं शिफ्ट प्लस एंटर दबाता हूँ, यहाँ पर ये जूम इन की वजह से सही नज़र नहीं आता, मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ. एक्सक्यूज मी. अच्छा, तो अब हम तीसरा काम यही था कि मैंने इसको लोड करना है, इसको इमेज नेट फॉर्मेट कहते हैं जिस डेटा में मेरी इमेजेस पड़ी हैं. और पहली वाली मैंने एक्सप्लेन कर दी थी. अब सेकंड है मैंने डेटा लोडर बनाना है. व्हाट इज डेटा लोडर? डेटा लोडर आप कह लो पाइटॉर्च का एक इम्पॉर्टेंट मॉड्यूल है या इम्पॉर्टेंट पैकेज है कि वो ट्रेनिंग के दौरान डेटा लोडर में से ज़्यादा काम करता है. उसके अंदर हम क्या चीज़ें करते हैं, जो हमने कहा था ना कि हमने बैचेस में कन्वर्ट करनी है अपनी डेटा सेट को, ट्रेनिंग सेट को हमने बैचेस में स्प्लिट करना है, छोटे छोटे ग्रुप्स में डिवाइड करना है, तो वो डेटा लोडर के अंदर होता है. उसके अलावा हमने शफलिंग कर सकते हैं कि हम जिस ऑर्डर में डेटा इसने इनपुट किया है या जिस ऑर्डर में मेरे फोल्डर से इसने इमेजेस अपलोड की हैं वो, उसकी भी हम शफलिंग कर सकते हैं. और तीसरी चीज़ जो है वो नम वर्कर्स इज बेसिकली यूज्ड फॉर न्यूरल नेटवर्क पैरेललिज्म. तो बस इसको आप फिलहाल इसी तरह देख सकते हैं कि ये पैरेललिज्म कर रहा है लेकिन न्यूरल नेटवर्क के अंदर, कि मल्टीपल बैचेस एक ही गो में जा रहे हैं. अब और ये भी दोनों के लिए करने हैं, ट्रेन के लिए भी वैलिडेशन के लिए भी. और ये रीज़न भी हमें पता चल गई कि ट्रेन और वैलिडेशन दोनों क्यों चाहिए. ट्रेनिंग के लिए हमने ट्रेनिंग करनी है, एडजस्टमेंट करनी है न्यूरल नेटवर्क की, वैलिडेशन पे हमने खाली परफॉर्मेंस चेक करनी है. और सिंपली अब हम इसको मैं रन कर लेता हूँ, तो ये रन हो गया और मैंने प्रिंट भी कराया हुआ था लेंथ ऑफ क्लासेज नेम, इस केस में हमारी 2 है, तो ये खुद ही सारा कुछ इसके पास आ गया है क्योंकि मेरे पास फोल्डर में ही 2 फोल्डर्स पड़े थे. सो दैट्स व्हाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू कीप द डेटा सेट इन अ स्पेसिफिक फॉर्मेट विच द लाइन इज एक्सपेक्टिंग. ओके, सो अब हम दो चीजें देख सकते हैं, ये प्रिंट लेंथ ऑफ इमेज डेटा सेट्स जो कि ट्रेन में है, और नीचे मैंने कहा है प्रिंट लेंथ डेटा लोडर जो ट्रेन में है. तो अगर मैं
देखूं, इनको प्रिंट कराऊं, तो आप देख सकते हैं कि जो इमेज डेटा सेट है जो कि फोल्डर से इसने पिक किए थे उसकी लेंथ ट्रेनिंग में कितनी थी, 2206, लेकिन वही ट्रेनिंग में मैंने डेटा लोडर में इसकी लेंथ देखी तो वो 276 हो गई। सो व्हाट्स द रीजन फॉर दिस? सो अगेन द रीजन इज दैट नाउ वी आर यूजिंग बैचेस। तो ये जो 276 इसने कहा है ये असल में 276 ग्रुप्स ऑफ इमेजेस है। तो बैचेस, बैच साइज कितना है, यहाँ पर हमने डिफाइन किया हुआ है बैच साइज इक्वल टू 8। तो अगर मैं 276 को 8 से मल्टीप्लाई करूँ देन आई विल गेट एग्जैक्टली 2206। सो दिस इज द रीजन कि हम बैचेस में यूज करें। तो इनडायरेक्टली अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास ग्रुप्स कम हो गए हैं, इमेजेस कम हो गई हैं, लेकिन अब इन द ग्रुप्स में आप इनपुट चाहेंगे जो कि हमारा GPU अलाउ करता है, पैरेललिज्म अलाउ होती है। अब मैं अगर फॉर एग्जाम्पल मैं देखना चाहूँ कि मेरी इमेज है क्या, मैंने लोड तो कर ली, तो वो कैसे देख सकते हैं? तो सिंपल मैं अभी आपको बता सकता हूँ कि हमने जो मेरे पास जो इमेज डेटा सेट्स का जो ट्रेन के अंदर जो चीज़ें पड़ी हैं, मैंने सिंपल क्या करना है, मैंने उसका उसको उससे मैंने उसको आप कह लें कि आइट्रेट करना है, उसमें से एक ग्रुप निकालना है। अब मैं वो कैसे निकालूंगा, वो मैं सिंपल इस तरह कर सकता हूँ कि इमेज कॉमा लेबल इज इक्वल टू नेक्स्ट, नेक्स्ट मीन्स इसको आइट्रेट कर दो, और आइट्रेशन टूल ये पाइथन की अपना मतलब कमांड है, आप किसी को भी इस तरह इसको सिंपल कर सकते हो। इसको मैं रन करता हूँ और यहाँ पर ब्रैकेट कम था तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास, अब मैं इमेज को वैसी इमेज डॉट शेप देखता हूँ कि इमेज में है क्या। तो ये आप देख सकते हैं कि इमेज डॉट शेप मैंने की तो मेरे पास एक आ गया टॉर्च डॉट साइज 3x64x64। तो अगर आप एक और इंपॉर्टेंट चीज देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर ट्रांसफॉर्म्स के दौरान इसको बताया हुआ था कि मेरे ट्रांसफॉर्म को रीसाइज करना है, आपने इमेजेस को रीसाइज करना है 64x64 में। तो इनडायरेक्टली यहाँ पर हम देख सकते हैं कि मेरे ट्रांसफॉर्म्स जो है डेटा सेट पर अप्लाई हो चुके हैं, वो टेंसर में भी कन्वर्ट हो चुके हैं, वो नॉर्मलाइज भी हो चुके हैं जब मैंने ये सारी चीज़ें रन की थी, तो तभी इसका 64 साइज है। अब मैं इसको देखना चाहता हूँ कि ये मतलब कि इमेज है कौन सी वाली, तो मैं सिंपल matplotlib यूज कर सकता हूँ। और अच्छा, और लेबल भी मैं देख सकता हूँ कि व्हाट इज लेबल, लेबल बताएगा कि इसका आंसर क्या है, इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। तो वो आप देख सकते हैं वो जीरो है, मतलब कि अब देखते हैं कि जीरो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, या मास्क रिप्रेजेंट कर रहा होगा या नो मास्क। तो लेट्स जस्ट प्लॉट द इमेज, तो हम सिंपल क्या करूंगा plt.imshow मतलब मैट प्लॉट की सिंपल कमांड, और अब मैंने सिंपल अपनी इमेज को शो कराना है। लेकिन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इमेज का अगर आप डायमेंशन का देखें वो है 3x64x64। जो मैट प्लॉट लिब या जो नॉर्मल इमेजेस होती है ना उसका जो आप कह लो कि डायमेंशंस का जो उसका सीक्वेंस होता है वो पहले होते हैं रोज, फिर कॉलम्स और फिर चैनल्स होते हैं। यहाँ पर ये इन्वर्ट हो चुका है, तो इनडायरेक्टली मैंने matplotlib में पहले इसको ट्रांसपोज लेना है इसका। तो सिंपल मैं np फॉर numpy मैंने ऊपर लाइब्रेरी इंपोर्ट की हुई थी, तो np.transpose। अब मैं सिंपल क्या करूँगा, उसमें मैं इमेज दे दूंगा जो जिसका मैंने ट्रांसपोज लेना है, और मैं इसको ये भी बता दूंगा कि आपने किस तरह का ट्रांसपोज लेना है। तो मैं चाहता हूँ मेरे पास रोज पहले आ जाएं, तो फर्स्ट वन लिखूंगा, कॉलम्स जो थे जो अभी फिलहाल थर्ड नंबर पे है इसको मैंने सेकंड नंबर पे लाना है, और फाइनली मैंने जो जीरो वाला है जो चैनल्स हैं जो थ्री लिखा हुआ है अगर आपको इमेज डॉट शेप में नजर आ रहा हो उसको मैंने लास्ट पे लाना है। तो लास्ट वाला मतलब कि जीरो को मैंने थर्ड पोजिशन पे लाना है। अब अगर मैं इसको प्लॉट करूँ तो आप देख सकते हैं कि ये एक पर्सन है जिसने मास्क पहना हुआ है। अब मास्क पर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, लेबल क्या था इसका, जीरो। तो यहाँ से हमें पता चल सकता है कि मेरे पास जो इमेजेस हैं उसका जो मास पहना है न्यूरल नेटवर्क उसको जीरो कहता है या उसका लेबल जीरो होता है। तो इस बुनियाद पे हम इसकी ट्रेनिंग करेंगे। सो लेट्स जस्ट अगेन अब ये तो मैंने एक इमेज विजुअलाइज की, अब मैं इसको वो जो बैचेस की इमेज विजुअलाइज कर सकता हूँ, क्योंकि अगर आप देखें नेक्स्ट आइट्रेशन इमेज डेटा सेट का मैंने ट्रेन निकाला था, अगर मैं यही नेक्स्ट आइट्रेशन डेटा लोडर का ट्रेन निकालूं तो यहाँ पर मेरे पास एक्स्ट्रा भी चीज़ आ जाएगी जो कि बैच होगा। तो अगर वो भी देख लेते हैं, मैं यहाँ पर डेटा लोडर लिख देता हूँ और इसको मैं ये लोड होगा, ये इसका आप शेप देख सकते हैं यहाँ पर 8.3.64.64 मींस हर बैच
एट इमेजेस का एक ग्रुप है जो कि हमने ऊपर डिफाइन किया था कि बैच साइज एट हो। तो अब बैच की इमेजेस को करने के लिए मैंने सिंपल एक फंक्शन बनाया हुआ है, उसको अगर हम रन करें तो आप देख सकते हैं कि ये मेरे पास डेटा सेट आ गया है और ये एज अ बैच में 1 2 3 4 5 6 7 8 8 इमेजेस पर बैच और ऊपर इसकी लेबल्स भी दी हुई हैं। तो ये इधर से मतलब हम थोड़ी सी देख विजुलाइज कर सकते हैं कि हमारा डेटा सेट है कैसा। तो जिस तरह हमने पहले देखा कि जिसने मास्क नहीं पहना या जिसने मास्क पहना है वो 1 होता है, सॉरी जिसने मास्क पहना है वो 0 था लेबल जो हमने ऊपर देखा। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं 0 वाले वही इमेजेस हैं जिसने मास्क पहना है। तो अगर आप ये ऊपर छोटी सी एरे देख सकते हैं, ये असल में लेबल्स बता रही है, फर्स्ट इमेज का 1 है, सेकेंड इमेज का 1 है, थर्ड 1, फोर्थ 1, फिफ्थ और सिक्स का 0 है। तो अगर फिफ्थ और सिक्स इमेज देखें तो दोनों ने मास्क पहने हुए हैं। सो दिस इज हाउ वी कैन सी एंड विजुअलाइज अवर डेटा सेट। अब दोबारा से आ जाते हैं कि अब हमारा डेटा सेट हमने लोड कर दिया, प्री प्रोसेस भी कर दिया। नाउ व्हाट वी नीड टू डू, वी नीड टू डिफाइन अवर कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क। अब जिस तरह मैंने कहा कि हमने कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क डिफाइन करना है, तो ये सिंपल, ये अब इस लाइन पे आ जाए सारे। डिफाइनिंग द मॉडल टू बी यूज अलॉन्ग विद ऑप्टिमाइजर, बेसिकली व्हाट इज ऑप्टिमाइजर, द एडजस्टमेंट टेक्निक दैट वी विल बी यूजिंग, एंड फाइनली वी हैव लॉस फंक्शन जो हमने इस केस में जो यूज करेंगे। अब मैंने सिंपल एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ हमने देखा था कि हमने क्यूडा में परफॉर्म प्रोसेसिंग करनी है, क्योंकि क्यूडा मीन्स जीपीयू और एल्स सीपीयू मीन्स कंप्यूट सीपीयू के ऊपर परफॉर्म करना हो कंप्यूटेशंस। तो मैंने क्यूडा यूज़ करना है, तो हम सिंपल ये एक और इस तरह की लाइन हम लिखते हैं, टॉर्च डॉट डिवाइस, या तो वो क्यूडा होगी इफ क्यूडा इज सपोर्टेड बाय माई कंप्यूटर, अगर वो सपोर्ट ही नहीं करता तो फिर ये सीपीयू पे रन हो। तो और सिंपल क्लासेज नेम मेरे केस में 2 हैं, अगर कोई कल को कोई 5 क्लासिफायर बना रहा है या 5 चीज़ों में डिफ्रेंशिएट करना चाहता है तो वो 5 लिखेगा, तो मेरे केस में 2 हैं। और फाइनली वी आर नाउ सिलेक्टिंग अवर न्यूरल नेटवर्क। तो हम सिंपल देख सकते हैं कि टॉर्च विजन में हमारे पास पहले से मॉडल्स भी उसने हमें दिए हुए हैं। तो मैं अपना मॉडल यूज़ कर रहा हूँ रेजनेट 18, लेकिन अगर आप देख सकें टॉर्च विजन के मॉडल्स के अंदर इतने ज़्यादा मॉडल्स हैं, एलेक्स नेट, डेंस नेट, ये सारे गूगल नेट, डिटेक्शन इंसेप्शन, मोबाइल नेट और ब्रेसनेट की भी पर मॉडल्स हैं। तो ये सारे न्यूरल नेटवर्क्स हैं जो कि मैंने कहा था कि बड़े एफिशिएंट हैं और बहुत अच्छी परफॉर्म करते हैं। तो हम अपना न्यूरल नेटवर्क जो डिफाइन कर रहे हैं, इस केस में हम यूज़ कर रहे हैं रेजनेट, और रेजनेट 18, 18 मीन्स 18 लेयर्स का रेजनेट वर्जन, और इसका मैं प्री ट्रेंड इज इक्वल टू 2 कर देता हूँ। 2 मीन्स कि ये जिस पहले से जिस पर ट्रेन हुआ था मैं उसके वेट्स यूज करूंगा, मैं फ्रॉम स्क्रैच नहीं करूंगा। और इसकी भी इम्पोर्टेंस होती है क्योंकि हमारे प्री ट्रेंड वेट्स जो होते हैं वो पहले से अच्छी खासी चीज़ें सीख चुके होते हैं। सो दिस इज अनदर रीजन। सो फिर हमारे पास क्या चीज़ है, अब हमने रेजनेट 18 तो चूज कर लिया, लेकिन रेजनेट 18 जो हमने उठाया है अब उसको तो नहीं पता कि मैंने एट द एंड आउटपुट 2 निकालने हैं, मतलब मैंने 2 चीज़ों में डिफ्रेंशिएट करना है। रेजनेट 18 का जो अभी फिलहाल आउटपुट नोड है या आउटपुट लेयर है उसमें 100 नोड्स हैं, क्योंकि ये इमेज नेट पे डिफाइन, सॉरी इसके 1000 नोड्स हैं क्योंकि ये इमेज नेट पे ट्रेन हुआ था और इमेज नेट चैलेंज जो था उसने 1000 कैटेगरीज बनाई हुई थी। तो हमने इसको 2 में चेंज करना है क्योंकि मेरी प्रॉब्लम तो 2 की है। तो मैं सिंपल क्या करूंगा, मॉडल फॉर ट्रेनिंग, इसका नाम मैंने अपने मॉडल का नाम मॉडल FT रखा हुआ है। तो मॉडल FT डॉट फुली कनेक्टेड, FC कहते हैं, डॉट इनपुट फीचर्स, वो मैंने निकाली और मैंने अब सिंपल क्या किया, उस मॉडल को थोड़ा मॉडिफाई किया। मॉडिफाई मीन्स उसकी आउटपुट लेयर को थोड़ा चेंज कर दिया। चेंज क्या किया, मैंने 1000 से उसको 2 रख दिया। तो अगर आप देख सकें मॉडल FT का जो फुली कनेक्टेड लेयर मीन्स लास्ट लेयर इज इक्वल टू न्यूरल नेटवर्क डॉट लीनियर लेयर, एक और लीनियर फुली कनेक्टेड लेयर, लेकिन अब उसकी जो आउटपुट है वो मैंने क्लास नेम से रिप्लेस कर दी, और क्लास नेम्स मेरा ऊपर 2 डिफाइंड है। सो दिस मीन्स दैट माय क्लासेस हैज बीन नाउ 2 एंड माय मॉडल इज परफॉर्मिंग 2। इसको मैं रन करता हूँ तो ये रन हो रहा है, अभी मॉडल सेलेक्ट हो रहा है। तो ये रन हो गया। अब मैं अपना मॉडल FT भी देख सकता हूँ कि मॉडल में अंदर पड़ा क्या है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये उसकी सारी डेफिनेशन है, ये वही लेयर्स हैं। कॉन्वोल्यूशन लेयर भी आप देख सकते हैं इसके अंदर, मैक्स पूलिंग लेयर भी, और फिर इसके अंदर
मजीद कॉन्वोल्यूशन लेयर, मैक्स पूलिंग लेयर, ये मतलब कि रेजोनेट 18 एक स्टेट ऑफ द आर्ट मॉडल है जो कि इन सारे नेटवर्क्स या लेयर्स पे डिफाइंड है, तो आप इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो पाई टॉर्च इसी वजह से आसान है कि आप इसमें हर चीज़ खुद कर सकते हैं। तो अगर अब हम देख लेते हैं कि अब हमने डिफाइन कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क भी डिफाइन कर लिया है, अब मैंने सिंपल दो तीन और चीज़ें करनी है। मैंने लॉस फंक्शन बताना है कि मैंने लॉस फंक्शन क्या है, जिस तरह अगर आप देखें वी हैव टू डिफाइन अवर लॉस फंक्शन। अब डिफरेंट तरह के लॉस फंक्शंस हो सकते हैं, मेरे पास मीन स्क्वायर एरर है, मेरे पास लॉजिस्टिक लॉस है, मेरे पास बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी लॉस है, बहुत सारे लॉस हैं, और वो हम अपने एप्लीकेशन के कॉरस्पॉन्डिंग देखते हैं। तो क्राइटेरियन न्यूरल नेटवर्क डॉट क्रॉस एंट्रोपी लॉस, तो न्यूरल नेटवर्क के अंदर जिस तरह लॉसेज और एक्टिवेशन फंक्शंस पढ़े हैं, तो हमने उधर से बना बनाया इन द सिंगल लाइन हमने लॉस फंक्शन डिफाइन कर दिया। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, डिफाइनिंग दी लॉस फंक्शन। अब फाइनली हमने क्या करना है, ऑप्टिमाइजर सेलेक्ट करना है। ऑप्टिमाइजर अगेन दी एडजस्टमेंट टेक्निक, डिफरेंट टेक्निक्स है, एडम है, स्टोकास्टिक ग्रेडियंट डिसेंट है, बैच ग्रेडियंट डिसेंट है, बहुत सारे मोमेंटम है। तो अब उसमें मैंने लर्निंग रेट बता दिया कि 0.003, और मैंने किस चीज़ को ऑप्टिमाइज करना है, न्यूरल नेटवर्क के वेट्स को, और वेट्स को हम पैरामीटर्स कहते हैं, जिस तरह हमने पहले देखा था। तो मॉडल एफ टी डॉट पैरामीटर्स मैंने इसको इनपुट में दिया और साथ में लर्निंग रेट भी इनपुट में दिया। तो यहाँ से ये मेरा डिफाइन हो गया। अब मैं अगर दोबारा फ्लो चार्ट पे जाऊँ, नाउ व्हाट वी हैव टू डू इज ट्रेनिंग प्रोसेस। ट्रेनिंग प्रोसेस वही दोबारा से जो चार स्टेप्स थे, अगर आप देखें ये चार स्टेप्स, तो अगर आपको यही चार स्टेप्स नजर आएंगे, मॉडल में इनपुट इमेजेस आएंगी, प्रिडिक्शन आएंगी, प्रिडिक्शन एक्चुअल के साथ कंपेयर होके लॉस निकालेगा, लॉस के बाद ग्रेडियंट्स कैलकुलेट होंगे और वेट्स एडजस्ट होंगे। दिस इज ऑल अबाउट ट्रेनिंग, लेकिन ये रिपीट होता रहेगा। तो सिंपल इसका जो कोड है वो यहाँ पर ही सारे कॉमेंट्स के साथ मैंने लिखा हुआ है, और ये भी लग रहा है कि थोड़ा बड़ा है, लेकिन एट द एंड मेन वही चार प्रोसेस हो रहे हैं। फोर लूप्स बस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि हमने ईपॉक्स भी यहाँ करने होते हैं, हमने टाइम भी नोट करना होता है, हमने ग्राफिक ग्राफ के लिए एरेज भी बनानी होती हैं, तो उसके लिए ये हमारे पास आप कह लें कि सिंपल ट्रेनिंग लूप है। तो अब इसको हम जल्दी से वाइंड अप करते हैं। सिंपल मैं एक क्या कहते हैं फंक्शन बनाया है डिफाइन ट्रेन मॉडल के नाम से, उसके अंदर ऑप्टिमाइजर जा रहा है, लॉस फंक्शन जा रहा है, ईपॉक्स जा रही है। सिंपल मैंने टाइम यहाँ से स्टार्ट होता है ताकि पता चले कि कितने टाइम में मेरा ये कंप्लीट हुआ है, ताकि मुझे ट्रेनिंग टाइम का पता चल जाए। उसके बाद सिंपल व्हाट वी हैव टू डू इज मैंने एम्प्टी एरेज बना ली है, ट्रेनिंग लॉस, वैलिडेशन लॉस, ट्रेनिंग एक्यूरेसी, वैलिडेशन एक्यूरेसी, जो कि हम एट द एंड ग्राफ बनाने के लिए यूज करेंगे। फर्स्ट व्हाट वी हैव टू डू इज ईपॉक्स का लूप लगाना है। ईपॉक्स के लूप के अंदर फिर हमने ट्रेनिंग और वैलिडेशन का लूप लगाना है, क्योंकि एक दफ़ा ट्रेनिंग के लिए सारा काम होगा, फिर वही वैलिडेशन डेटा सेट के लिए सारा काम होगा, और तीसरी लूप क्या होगी हमारे पास, आप कह लें कि वो जो बैचेस थे, जो हमारे पास डेटा लोडर्स के अंदर इमेजेस थी, उसके ऊपर कॉरेस्पॉन्डिंग हमने एक और लूप लगाना है। टोटल देयर विल बी थ्री लूप्स। सो फर्स्ट लूप तो खाली ईपॉक्स हो गया, क्योंकि ये नीचे वाला काम कितनी दफ़ा दोहराना है, कितनी दफ़ा ट्रेनिंग सेट में से ये काम एडजस्टमेंट वाला करना है पूरी ट्रेनिंग सेट में से। सेकेंड लूप क्या है कि एक दफ़ा ट्रेनिंग के लिए सारा काम चलेगा, फिर यही काम वैलिडेशन के लिए चलेगा। वैलिडेशन में बैकवर्ड पास तो नहीं होगा, लेकिन हमने अपनी एक्यूरेसी और परफॉर्मेंस देखनी है। सो अब आप एक और इफेल्स देख सकते हैं, अगर मेरे पास जो फेज है, फॉर फेज एक वेरिएबल है इन ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन, अगर मेरा फेज जो है ट्रेनिंग हो, तो सिंपल हमने मॉडल को ट्रेनिंग मोड में लाना है, और ट्रेनिंग मोड, और वरना फिर हमने इसको एवेल्यूएशन मोड में लाना है। एवेल्यूएशन मोड और ट्रेनिंग मोड में ये फ़र्क है कि जिस तरह हमने देखा कि एवेल्यूएशन के दौरान हमें ग्रेडियंट्स नहीं चाहिए, हमें डेरिवेटिव्स नहीं निकालने, हमने एडजस्टमेंट नहीं करी, तो वो बहुत सारी चीज़ें ऑफ कर देता है, मतलब हमारा जो पाई टॉर्च का मॉडल है वो उसको टर्न ऑफ कर देता है, उन सारी सेटिंग्स को, ताकि स्पीड तेज़ हो जाए। ट्रेनिंग में वो सारी दोबारा इनेबल हो जाती हैं। यहाँ पर मैंने सिंपल रनिंग लॉस, करेक्ट लॉस, मतलब मैंने एक वेरिएबल बना दिया जो कि लॉस को ट्रैक करेगा। अब मैंने आइट्रेट ओवर डेटा, नाउ अगेन मेरा डेटा लोडर था, जिस तरह मैंने डेटा लोडर के ऊपर आइट्रेशन करके एक इमेज दिखाई थी, इसी तरह हमने इसको फॉर लूप में यूज़ करना है, और ये सारी की सारी डेटा सेट पर एडजस्टमेंट करनी है। अब फॉर इनपुट्स एंड लेबल्स इन डेटा लोडर्स, और फेज, फेज क्या तो ट्रेन होगा या वैलिडेशन होगा, क्योंकि ये
फेज एक वेरिएबल है जो कि ऊपर या ट्रेन या वैलिडेशन होगा। नाउ परफॉर्मिंग द फॉरवर्ड स्टेप, सबसे पहले काम क्या है, जीपीयू पे लाना, या अगर मेरे पास जीपीयू है तो मैं सिंपल इनपुट्स डॉट टू डिवाइस, डिवाइस मैंने ऊपर एक्सप्लेन किया हुआ था कि डिवाइस जो है अगर जीपीयू मेरे कंप्यूटर में अवेलेबल हो तो वो यूज़ करेगा, वरना वो यूज़ नहीं करेगा। फाइनली मैं ग्रेडियंट्स को जीरो करूंगा, जो इनिशियली अगर ऑप्टिमाइजर के पास कोई ग्रेडियंट्स पड़े हैं और या पिछले लूप के पड़े हैं, पिछले आइट्रेशन के पड़े हैं। अब फॉरवर्ड प्रोपिगेशन करनी है मैंने, और ट्रैक हिस्ट्री ओनली इन द ट्रेनिंग प्रोसेस ही, ट्रैक हिस्ट्री मीन्स डेरिवेटिव्स मैंने ट्रेनिंग्स में यूज करने हैं, वरना मैंने एवेल्यूएशन में या टेस्टिंग के दौरान डेरिवेटिव्स यूज नहीं करने। फिर सिंपल मैंने यहाँ पर विद, विद मीन्स के इस सारे को रन करो लेकिन इस कंडीशन के साथ रन करो, तो विद टॉर्च डॉट सेट ग्रेडियंट इनेबल्ड, लेकिन तभी ग्रेडियंट्स इनेबल्ड करने हैं जब मेरा फेज या जो मेरा लूप है वो ट्रेनिंग का चल रहा हो, क्योंकि मुझे ग्रेडियंट्स तभी चाहिए, ग्रेडियंट्स यूज्ड ओनली फॉर एडजस्टमेंट। तो इस वजह से ये कंडीशन लगा दी, वरना फिर जो भी नीचे काम हो रहा होगा उसमें ऑफ होगा, टर्न्ड ऑफ होगा। मैंने अब वही चार स्टेप्स, अगर अब हम मेन आते हैं ये चार स्टेप्स, आउटपुट मॉडल में जाएगी, इमेजेस लॉस, देन दीज थ्री स्टेप्स। तो अब देखते हैं ये कोड में कहाँ पर है। पहला काम जो है, जो हमारे पास आउटपुट्स इज इक्वल टू मॉडल एफ टी में इनपुट्स, वट इज इनपुट, इनपुट इज अवर डेटा लोडर का एक ग्रुप, ग्रुप ऑफ इमेजेस, मतलब ये ग्रुप ऑफ इमेजेस इनपुट्स के वेरिएबल में स्टोर्ड है। यहाँ पर ये जो है इसके अंदर मॉडल में जा रहा है, आउटपुट आ गया, प्रिडिक्शन आ गई। प्रिडिक्शन जो है उसमें हमने एक और स्टेप किया है, वो स्टेप ये है कि हमारे पास हर क्लास की प्रिडिक्शन आती है या प्रोबेबिलिटी आती है, तो हमने उसमें से मैक्सिमम निकालना है कि नेटवर्क कहना क्या चाह रहा है, या तो मास्क कहेगा या नो मास्क कहेगा, लेकिन नेटवर्क इनिशियली दोनों के रिजल्ट्स दे देता है, दोनों की प्रोबेबिलिटीज आप कह लो इनडायरेक्टली बता देता है, तो हमने उसकी मैक्सिमम वाली चूज कर ली है ताकि हम देख सके कि नेटवर्क असल में क्या कहना चाह रहा है। और अब देखें मैक्स करने के बाद लॉस निकाला, लॉस में हमने क्राइटेरियन, क्राइटेरियन जो इसको ऊपर से हमने क्या रखा हुआ था, एन एन डॉट क्रॉस एंट्रोपी लॉस, उसके अंदर ये पास होगा दो चीज़ों के साथ, आउटपुट्स भी होंगे जो प्रिडिक्शंस हैं बेसिकली, और लेबल्स भी जो एक्चुअल आंसर है। अब हमने रन बैकवर्ड फॉर ओनली ट्रेनिंग टाइम, एडजस्टमेंट तब ही करनी है हमने, और इसी तरह हमने बैकवर्ड और ऑप्टिमाइजर भी तब यूज़ करना है। तो इधर फिर इसीलिए इफ लगा दी, इफ फेज इज इन ट्रेनिंग देन वी हैव टू अपडेट ग्रेडियंट्स लॉस्ट डॉट बैकवर्ड, लॉस्ट डॉट बैकवर्ड से क्या होगा, ग्रेडियंट्स कैलकुलेट होंगे, और ऑप्टिमाइजर डॉट स्टेप से क्या होगा, ग्रेडियंट्स एडजस्ट हो जाएंगे। वो जो लास्ट स्टेप अगर हम दोबारा देखें, यहाँ पर ट्रेनिंग का हमने देखा था कि एडजस्ट द वेट्स, उसके लिए फिर हमने सिंपल स्टेप का फंक्शन यूज करना है। तो इसी तरह ये लूप पे ख़त्म हो रही है, सिंपल यहाँ पर स्टेटिस्टिक्स रन हो रहे हैं कि मैं अपनी हर ईपॉक के साथ अपनी फेज एक्यूरेसी और लॉस प्रिंट करा पाऊँ, और फाइनली मैंने ये टाइम इलेप्स्ड का है कि ताकि टाइम का पता चल जाए, और एक प्रिंट फंक्शन है जो कि ट्रेनिंग कंप्लीट का बता दे कि ट्रेनिंग कब हुई, और रिटर्न कर दे मॉडल और उसके साथ जो ग्राफ बनाने के लिए, जो हम अभी एंड पे ग्राफ भी देखेंगे उसके लिए। सो लेट्स जस्ट ट्रेन इट लाइव। उससे पहले मैं इसको थोड़ा सा कम कर देता हूँ, अभी मैं इसको रन करता हूँ। तो रन हो गया ये, अब मैंने इसको सिंपल ट्रेन मॉडल का फंक्शन कॉल करना है, जिसके अंदर मैंने ये ऊपर तीनों चीज़ें दे दी। इस केस में सिंपल 10 ईपॉक्स के लिए ट्रेन करूँगा, मतलब 10 दफ़ा मेरा एंटायर डेटा सेट इस वेट्स एडजस्टमेंट प्रोसेस में यूज़ होगा, एंटायर डेटा सेट नहीं बल्कि मेरा ट्रेनिंग डेटा सेट। तो अब सिंपल मैं, आप देख सकते हैं, मैं इसको रन करता हूँ और ये मेरी ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई। सबसे पहले ईपॉक 0 out of 9, तो अभी मेरा जीपीयू करंटली इन यूज़ है, और अभी ये वही सारी प्रोसेस अभी इसी वक्त हो रही है जो हमने थ्योरी में देखा था। तो आप देख सकते हैं कि ट्रेनिंग लॉस भी प्रिंट हुआ है, एक्यूरेसी भी प्रिंट हुई है, फिर वैलिडेशन लॉस भी प्रिंट हुआ है, एक्यूरेसी भी, अब नेक्स्ट ईपॉक, फिर नेक्स्ट ईपॉक, इसी तरह ये एडजस्टमेंट होती रहेगी जब तक हमारे लॉस कम ना हो जाए या हमारी डिजायर्ड नंबर ऑफ ईपॉक्स कम ना हो जाए। सो दिस इज द ट्रेनिंग प्रोसेस दैट इज राइट नाउ एग्जीक्यूटिंग एट द बैक एंड, एंड माई जीपीयू इज ऑल्सो इन यूज राइट नाउ। सो हम बस इसका 10 तक वेट करते हैं। आप जरा
देख भी सकते हैं कि आवर ट्रेनिंग लॉस एट द स्टार्ट ऑफ द इन द इनिशियल ईपॉक्स इज क्वाइट हाई, स्टार्टिंग फ्रॉम 0.4150, बट इफ यू जस्ट कम डाउन द लाइन यू कैन सी दैट ट्रेनिंग लॉस इज नाउ गेटिंग डिक्रीज्ड. क्यों डिक्रीज हो रहा है? क्योंकि हम वो डेरिवेटिव्स और वो एडजस्टमेंट्स हो रही हैं. न्यूरल नेटवर्क इज नाउ लर्निंग, इट इज बेसिकली लर्निंग माई यू कैन से माई डेटा सेट, कि मैंने मास किसको कहना है, नॉन मास किसको कहना है. और विद इन 10 या 9 ईपॉक्स आप देख सकते हैं कि मेरी एक्यूरेसी 95% फाइनल आई है. और जो दूसरी है, दूसरी, अच्छा यहाँ पर 85 हो गई क्योंकि मेरे भी ईपॉक्स कम थे. और जो ट्रेनिंग एक्यूरेसी ज़्यादा होती है, वैलिडेशन नॉर्मली कम होती है क्योंकि वैलिडेशन वो इमेजेस है जो इसने कभी देखी ही नहीं है. तो और ट्रेनिंग कंप्लीट होगी मेरी इन 1 मिनट 23 सेकेंड. लेकिन याद रखिए, ये मैंने यहाँ पर खाली 10 ईपॉक्स तक इसको लर्न करवाया है. असल जो बड़े एप्लीकेशंस होती हैं वो थाउजेंड्स और पता नहीं कितनी कितनी ईपॉक्स तक लर्निंग प्रोसेस करते हैं, जो कि पूरा पूरा दिन यूज़ होता है ट्रेनिंग के लिए, ताकि नेटवर्क ऐसा लर्न कर जाए कि उसको कोई इशू ना हो कल रियल टाइम परफॉर्मेंस के लिए. अब मैं सिंपल क्या करूँगा, मैं इसको वो जो मैंने एरे में इसकी जो मैंने ये वैल्यू स्टोर करके रखी हुई थी, लॉस की वैल्यूज भी मैंने हर ईपॉक के लिए स्टोर की हुई थी. यहाँ पर अगर आप देख सकें, जो मैंने 4 एम्प्टी वेरिएबल बनाए थे उसमें ये अपेंड होते रहे. और अब मैंने ग्राफ बनाना है कि ईपॉक्स के साथ साथ मेरा बिहेवियर क्या था. उसके लिए सिंपल मैंने मैट प्लॉट लिब का फंक्शन और मैट प्लॉट के को यूज़ करते हुए मैंने सिंपल प्लॉटिंग की. अब आप देख सकते हैं 4 हमारे पास आ रहे हैं, जो नीचे 2 है ये लॉस है, ऊपर 2 जो है हमारी एक्यूरेसी है. एक हमारे पास ट्रेनिंग एक्यूरेसी है, एक हमारे पास वैलिडेशन एक्यूरेसी है. तो ये आप देख सकते हैं कि 1 के काफ़ी करीब है. 1 मीन्स 100% एक्यूरेट. और लॉस जो है, लॉस की हमारी क्या डिज़ायर डिज़ायर होता है कि कम से कम हो जाए. तो ये देख रहे हैं ये 0 की तरफ बढ़ रहा है. अभी तो मैंने खाली 10 के लिए किया, जब मैं इसको 100 200 के लिए करूंगा ना, तो ये ग्राफ बहुत स्मूथ आपको लोगों को नजर आएगा. तो नाउ आवर कंप्लीट मॉडल हैज बीन ट्रेन्ड ऑन आवर एंटायर डेटा सेट. अब इसकी देखते हैं कि ये टेस्टिंग टेस्टिंग भी देख तो ली है हमने, इसको रियल लाइफ सिनेरियो में देखते हैं कि कैसे टेस्ट करता है. तो अब ये मैंने एक इमेज लोड की थी आज सुबह. आप देख सकते हैं कि ये इमेज में मास्क तो नहीं पहना, लेकिन एक काफी आप कह लो कि कंफ्यूजिंग है, क्योंकि अगर इसको मैं दूर से देखूं क्या पता मुझे लग रहा हो कि बंदे ने कोई मास्क पहना है. तो देखते हैं कि न्यूरल नेटवर्क इस पे क्या जवाब देता है. तो ये मेरे यही पिक्चर मेरे डेस्कटॉप में पड़ी है, अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं, ये मास्क डॉट जेपीजे, ये इमेज मेरे पास डेस्कटॉप में पड़ी है. इसको मैं लोड कराऊंगा, इसकी भी मैं वही प्री प्रोसेसिंग करूंगा जो मैंने ट्रेनिंग के दौरान की थी, क्योंकि प्री प्रोसेसिंग मस्ट है. इसको भी उसी स्टैंडर्ड साइज में लाऊंगा, इसकी भी वही नॉर्मलाइजेशन होगी. वो सारा कर कराने के बाद मैं इसको प्रिडिक्ट करूंगा. सो लेट्स सी हाउ वेल अवर न्यूरल नेटवर्क वर्क्स इन दिस सिनेरियो. सो सिंपल पिलो लाइब्रेरी है, पाइथन इमेज लाइब्रेरी, पिल इसको हम कहते हैं. इसका एक इमेज का फंक्शन हम इंपोर्ट किया और इमेज डॉट ओपन, और उसको मैंने पाथ दे दिया कि इस पाथ पे आप जाके इमेज फेच कर लो. तो इतना इजी है डेटा हैंडलिंग, फाइल हैंडलिंग पाइथन पाइथन के अंदर. सो लेट्स जस्ट रन एंड अगेन. सो ये देखिए, मैंने ये इमेज हमारे पास इमेज इस वेरिएबल के अंदर इमेज स्टोर हो गई है. सो नाउ वी विल सी व्हाट द नेटवर्क टेल्स अबाउट दिस इमेज. सो अब मैंने याद, जिस तरह पहले कहा कि मैंने इसकी प्री प्रोसेसिंग करनी है, तो इसका नाम तो मैंने इमेज था, इमेज को मैंने एक और टेस्ट वेरिएबल के अंदर डाला, लेकिन उसके अंदर मैंने डेटा ट्रांसफॉर्म्स ऑफ वैलिडेशन सेट में मैंने इसको पास कर दिया. अब व्हाट इज डेटा ट्रांसफॉर्म, ये वही फंक्शन है जो हमने ऊपर डिफाइन किया था. ये डेटा ट्रांसफॉर्म इस पे मैंने पास किया, मैंने इसमें वही कंडीशन इस पे अप्लाई की जो मैंने ट्रेनिंग और एडजस्टमेंट और बैकवर्ड पास के दौरान अप्लाई की थी. और मैंने इसको अनस्क्वीज किया. अनस्क्वीज बेसिकली मीन्स कि एक और डायमेंशन आप इसके पे लगा दो. मतलब अगर मैं अभी टेस्ट का साइज, टेस्ट की शेप देखूँ ना, तो ये होगी 3,64,64, लेकिन मैंने 3 से पहले 1 भी लाना है क्योंकि मैंने बैच की भी डायमेंशन रखनी है. तो उसके लिए अनस्क्वीज सिंपल उससे ये, और 0 मीन्स कि शुरू में, 1 लिखूंगा तो मतलब कि सेकेंड डायमेंशन पे आप इसको नेक्स्ट डायमेंशन ले आओ. तो इसको मैं करता हूँ, ये प्री प्रोसेस भी हो गया है. अगर आप देख, अगर मैं दोबारा आपको दिखाऊं कि जो ये टेस्ट है, ये टेस्ट की इमेज है हमारे पास, और मैं इसको अगर आप दोबारा से मैटप्लॉटलिब में प्रिंट कराऊं कि आफ्टर नॉर्मलाइजेशन और प्री प्रोसेसिंग इसको हुआ क्या है, तो हम plt.im show अगेन,
और मैं इसको दोबारा से इसका ट्रांसपोज भी लूँगा, क्योंकि ट्रांसपोज जो था वो मस्ट था। और हम इसको कैसे देख सकते हैं आप, जस्ट सेकेंड, इसको मैं कमेंट करता हूँ, क्योंकि मैंने मैटप्लोट्लिब में मैंने इसको 3 डायमेंशन की इमेज देनी है। तो ये हो गया, और इम शो इसमें मैं सिंपल दोबारा से np डॉट ट्रांसपोज और टेस्ट इमेज दूंगा, और साथ में मैं बता दूंगा 1,2,0। तो लेट्स सी, तो ये आफ्टर दिस इमेज नेटवर्क इसको इस हालत में देखेगा, और ये मस्ट है। और ये इस पे लग रहा यही है कि अगर क्वालिटी खराब होगी, सारा कुछ हो गया, लेकिन याद रखें नेटवर्क के लिए यही सबसे बेस्ट है, क्योंकि उसने सारी जिंदगी इसी ऐसी इमेजेस पे ट्रेन किया है इसी सिनेरियो में। सो दैट वाज अवर इमेज। अब इसको नेटवर्क में से पास कराते हैं। तो अब आप देखिए, मैंने मॉडल को एवेल्युएशन मोड में ले आया हूँ। मैंने सिंपल अब माई प्रिडिक्शन इज इक्वल टू सॉफ्ट मैक्स। अच्छा, वट इज सॉफ्ट मैक्स? याद रखिए, जो मेरा नेटवर्क है ना, वो आउटपुट जो देता है वो ये बताता है कि, मतलब कि फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको अगर दोबारा स्लाइड्स में दिखाऊं, यहाँ पर आप ये ग्रीन नेटवर्क देख रहे हैं। ये ग्रीन नेटवर्क का जो राइट मोस्ट दो नोड्स हैं, ये नोड्स, पहला नोड बताता है कि कैट होने के चांसेस, सेकेंड नोड बताता है कि कैट ना होने की कितनी वेटेज है। अब हम इन वेटेज या इन नंबर्स को ना हम प्रोबेबिलिटीज में चेंज करना चाहते हैं, तो इसके लिए फिर हम इस लास्ट लेयर के ऊपर सॉफ्ट मैक्स लगा देते हैं। तो चेंज द रिजल्ट्स इनटू प्रोबेबिलिटीज। सो दिस इज द रीजन ऑफ सॉफ्ट मैक्स। अब मैंने सिंपल सॉफ्ट मैक्स किया। अब मैंने उसी का मैंने आर्ग मैक्स लिया कि मैक्सिमम किस प्रोबेबिलिटी को कह रहा है। तो लेट्स जस्ट रन दिस। तो अब आप आउटपुट देख सकते हैं कि आउटपुट आया 1। तो अब मुझे बताएं कि 1 क्या था? 1 था हमारा नो मास्क। तो वाकई ही इसने काफी अच्छा सीख चुका है। अब मैं इसको कोई और इमेज देता हूँ, और यकीन करें ये मैंने गूगल इमेज से ये इमेज उठाई थी, तो कोई ना इसने इस पर कभी देखी थी इस इमेज को, ना ही इसने कुछ किया था। अब मैं इसको एक और इमेज देता हूँ, ये वाली इमेज, मास्क्ड वुमेन इसका नाम है। सो इसको रन करके देखते हैं कि इस पर ये न्यूरल नेटवर्क क्या रिजल्ट देता है। सो लेट्स जस्ट, इसकी डायरेक्टरी क्या थी? मास्क्ड वुमेन, ठीक है, ये रन हो गया, ये इमेज थी। इसको मैं ज़रा देखता हूँ कि मैंने प्री प्रोसेसिंग के बाद इसका क्या हाल हुआ। ये हाल हुआ। अब मैं इसको अनस्क्वीज दोबारा से मिटाता हूँ, ताकि न्यूरल नेटवर्क इसको एक्सेप्ट कर सके और इसका रिजल्ट हम देख सकें। तो इसका आउटपुट आप देख सकते हैं कि 0 है। तो इनडायरेक्टली हमारा न्यूरल नेटवर्क बिल्कुल सही तरह सीख गया है कि वेदर अ पर्सन इन फ्रंट ऑफ इट इज वेयरिंग अ मास्क और नॉट अ मास्क। तो इस तरह हमारे पास पाई टॉर्च हमें हेल्प करता है सिंपल स्टेप्स, जो कि बहुत इजी है मैटलैब की तरह। और ये मैं कोड्स शोड सारा कुछ स्लाइड्स आपके साथ शेयर कर लूंगा, तो आप इसको खुद रन कर सकते हैं। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज़ अभी आपके जहन में ये आ रही होगी कि इसको हम कैसे रन करें, हमारे पास जीपीयू नहीं, शायद ना हो या हो। तो इसके सिंपल जो ट्रिक है वो ये है कि हम गूगल कोलैब यूज़ करते हैं। अगर मैं अभी गूगल कोलैब पे जाऊँ, तो यही पूरी की पूरी नोटबुक, इसको हम नोटबुक कहते हैं, जुपिटर नोटबुक पे ये कोड हुआ हुआ है, ये मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आपने सिंपल यहाँ पर अपलोड कर देनी है, चूज फाइल करेंगे, मैंने अपने कंप्यूटर से यहाँ पर अपलोड करके एग्जैक्टली आपके पास यही इन्वायरमेंट आ जाएगा जो मुझे अभी नजर आ रहा है, जो मैं यूज कर रहा हूँ थ्रू आउट। तो ये आप लोग खुद भी अपना किसी किस्म का भी क्लासिफायर बना सकते हैं। तो मास्क नो मास्क था, आप डॉग डिटेक्टर बना सकते हैं, आप कैट डिटेक्टर बना सकते हैं। और इस प्रोजेक्ट को मैंने अपने मशीन लर्निंग कोर्स के लिए यही प्रोजेक्ट बनाया था 1 साल या 1.5 साल पहले। तो उसके लिए फिर मैंने वीडियो भी बनाई थी, मैंने उसको ना रियल वेब कैम के साथ कनेक्ट किया था इस पूरे प्रोसेस को। तो अब मैं उसका अगर आपको मैं रिजल्ट दिखा सकूँ कि इसकी कितनी कूल एप्लीकेशन आप लोग बना सकते हैं। तो डाउनलोड्स में मैंने शायद, हाँ ये अगर आप लोगों को वीडियो नजर आए, ये मैंने इसको अपने लैपटॉप की वेबकैम के साथ इसको कनेक्ट किया हुआ था। तो अभी देखिए, मैंने मास्क नहीं पहना, तो ये कह रहा है कि प्लीज वेयर अ मास्क, एक्सेस डिनाइड। अब मैंने जैसे ही मास्क पहना तो इसने डिटेक्ट कर लिया, और यकीन करें मैंने इसको कभी जिंदगी में अपनी इमेज ही नहीं दिखाई थी। इसने वही जो डेटा सेट था जिसके ऊपर वो एडजस्टमेंट करता रहा, वेट्स करता रहा, तो उसके ऊपर ये सीख गया, और ये रियल लाइफ में टेस्ट हो रहा है और बहुत अच्छा परफॉर्म हो रहा है। अगर आप देखें तो ये आप इसके एप्लीकेशन देख सकते हैं। ये तो भी सिंपल थी, इसके बाद इसकी जो मजीद एप्लीकेशन है सेल्फ ड्राइविंग का, हर चीज़ में आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
So just coming towards the conclusion, now there are one or two more things before we start the question and answer session. कि अब आप लोगों ने तो ये सारा कुछ देख लिया है एंड आई हो आई नो दैट मोस्ट ऑफ यू आर फ्रॉम फर्स्ट और सेकेंड ईयर. सो वट यू गाइस शुड डू नाउ, सो उस पर मैंने एक स्लाइड बनाई है, पहले वो हम देख लेते हैं फिर हम क्वेश्चन आंसर की तरफ जाते हैं. सो वट आर यू गोइंग टू डू नाउ आफ्टर जस्ट वॉचिंग और अटेंडिंग दिस प्रेजेंटेशन. सो सबसे पहले जो अच्छी प्रोफाइल, या अगर आपने इस फील्ड में जाना है या आपने वाकई लर्न करना है कि यार मैं अपनी ग्रिप ले आऊँ इसके ऊपर, सो वट यू शुड डू. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड मेक अ गिटहब प्रोफाइल एंड ऑल ऑफ योर प्रोजेक्ट्स, नॉट ओनली ए आई बट ऑल द लैब्स एंड द प्रोजेक्ट्स विच यू मेड ड्यूरिंग द समर सेमेस्टर और इवन योर मेजर कोर्सेज, यू कैन जस्ट अपलोड देम. इट इज अ गुड थिंग एंड गुड प्रैक्टिस. सो इन दिस वे योर ऑल द योर कोर्स एंड प्रोजेक्ट्स विल बी प्रॉपरली कस्टोमाइज एंड यू कैन से विल बी प्रेजेंट इन ऑर्डर. एंड सेकेंड थिंग, वी शुड नॉट रिलाई ऑन जस्ट वॉचिंग वीडियोज एंड जस्ट डूइंग प्रोजेक्ट्स, बट ऑल्सो वी शुड लर्न एंड एज मच एज पॉसिबल. सो उसके लिए आप लोगों के पास डिफरेंट रिसोर्सेज हैं, बेतहाशा नेट पे हैं. अगर आप इसी डोमेन की डीप लर्निंग में एक्सीलेंस हासिल करना चाहते हैं तो इस तरह इंपॉर्टेंट कोर्स है कोर्स डॉट फास्ट डॉट ए आई का कोर्स है डीप लर्निंग का. इसके अलावा डीप लर्निंग स्पेशलाइजेशन है, देन वी हैव स्टैनफर्ड मशीन लर्निंग कोर्स जो कि आप इस सारी थ्यूरी जो मैंने आपको कहा था कि डिफरेंट ऑप्टिमाइजेशन और एडजस्टमेंट टेक्निक्स हैं उसको हम क्या कौन से होते हैं, अंदर क्या हो रहा होता है, वो सारे आप इन सारी चीज़ों से सीख सकते हैं. इसके अलावा कैगल, कैगल के ऊपर डिफरेंट कॉम्पिटिशन्स होते हैं. जिस तरह मैंने आपको कहा था कि पाई टॉर्च का कैगल पे कॉम्पिटिशन जीता था, ये आप लोग टीम्स बनाएं, यू कैन पार्टिसिपेट इन द कॉम्पिटिशन एंड दिस वे यू विल गेट द प्योर लर्निंग एक्सपीरियंस. एंड फाइनली अगर आप सीख से हैं, सो वट यू कैन डू इज ऑल्सो यू कैन गेट एफिलेटेड विद अ लैब एट सीख्स. इट विल ऑल्सो हेल्प यू टू एक्सप्लोर द रिसर्च एरियाज इन दिस डोमेन. फाइनली यू कैन यू शुड बी ट्राइंग टू अप्लाई फॉर इंटरनेशनल इंटर्नशिप प्रोग्राम्स. इस फील्ड में ना भी हो, डिफरेंट फील्ड में भी हो, या आप जब अप्लाई करेंगे तो आपको पता चलेगा कि बाहर की दुनिया में क्या हो रहा है, इस फील्ड में क्या हो रहा है. तो बहुत सारे फुली फंडेड होते हैं. यू कैन कनेक्ट विद मी लेटर, आई कैन गाइड यू ऑन दैट एज वेल. और फाइनली इट्स द होल प्रोसेस इज जस्ट टू हेल्प ईच अदर एंड टू गेट हेल्प फ्रॉम अदर्स इफ पॉसिबल. सो ये आप लोगों का गोल होना चाहिए. और इन केस इफ यू गाइज नीड टू कनेक्ट विद मी, दिस इज माई ईमेल एड्रेस. एंड नाउ आई थिंक द प्रेजेंटेशन इज फॉर्मली फिनिश्ड, सो वी कैन जस्ट स्टार्ट विद दिस क्वेश्चन एंड आंसर सेशन रिगार्डिंग एनी थिंग आइदर फ्रॉम दिस स्लाइड दिस प्रेजेंटेशन और अदर आउटसाइड दिस प्रेजेंटेशन बट सम हाउ रिलेटेड विद दिस टॉपिक. सो जी सर एक क्वेश्चन आया है कि व्हाट पीसी आई शुड यूज टू लर्न एंड इम्प्लीमेंट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. स्पेक्स चाहिए उनको. अच्छा यार, तो स्पेक्स बेसिकली व्हाट यू नीड इज अ गुड जीपीयू, रेस्ट ऑफ थिंग्स आर ऑप्शनल बिकॉज एट द एंड द ट्रेनिंग प्रोसेस विल बी रनिंग एंड एग्जीक्यूटिंग ऑन अ पीसी, सॉरी ऑन अ जीपीयू. सो इफ यू हैव अ गुड जीपीयू देन ऑल द प्रॉब्लम इज यू कैन से सॉल्व. सो यू हैव एटलीस्ट, अब मैं अपनी स्पेसिफिकेशंस बताता हूँ. मेरे जो लैपटॉप है गेमिंग लैपटॉप है, इट हैज़ अ GTX 1060 6GB. सो आई थिंक 960 970 GTX और अच्छी ग्राफिक कार्ड्स आपको सपोर्ट कर सकते हैं. और स्पेसिफिकली एनवीडिया की जीपीयूज यूज ही होंगे. जो एएमडी के जीपीयूज हैं दे आर नॉट सपोर्टेड फॉर दिस क्यूडा और यू कैन से मैट्रिक्स मैनिपुलेशंस और पैरेललिज्म, उसमें वो सपोर्ट ही नहीं है. तो एनवीडिया इज अ मस्ट द कंपनी ब्रांड फॉर यूजिंग द जीपीयू. और अदर देन दैट यू कैन हैव सिंपल प्रोसेसर लाइक i5 थर्ड जनरेशन एंड देन बट यू कैन हैव अ सिंपल रैम लाइक 8 GB. 8 GB होनी चाहिए क्योंकि ये जो बैच असल में जो बैचेस होते हैं ये पहले मेमोरी में जाके मेमोरी से ये जीपीयू पे जाते हैं. तो मेमोरी में भी इतनी रिक्वायरमेंट होनी चाहिए कि ये मेमोरी उन बैचेस को इन ट्रेनिंग सेट को होल्ड कर सके. फाइनली आपके पास एक स्टोरेज और स्टोरेज होनी चाहिए जिसमें आप अपना मतलब कि कोड वगैरह और अच्छा इन्वायरमेंट होना चाहिए. और स्पेसिफिकली आई विल सजेस्ट डेट इफ समवन वॉन्ट्स टू गेट इन्वॉल्व इन सच थिंग्स ही शुड हैव अ यूबंटू इंस्टॉल्ड ऑन हिज कंप्यूटर. क्योंकि यू लिनक्स जो अभी मैंने आपको जो मेरी विंडोज आपको नजर आ रही है इसमें ज्यादा ईजी है टू वर्क विद कोड एंड टू डू प्रोग्रामिंग.
जी सर, नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज ग्रेडियंट डिसेंट? इज इट ऑप्टिमाइजर और लॉस फंक्शन? ओके, बेसिकली ग्रेडियंट डिसेंट इज द ऑप्टिमाइजर, इट इज अ वन ऑफ द एडजस्टमेंट टेक्निक्स। तो ग्रेडियंट डिसेंट वो करता है, लॉस को एडजस्ट करता है, वेट्स को एडजस्ट करता है इन ऑर्डर टू मिनिमाइज द लॉस। सो ग्रेडियंट डिसेंट इज द नेम फॉर दैट। और जो मैंने जो एटम लिखा था, अगर मैं आपको दोबारा कोड दिखाऊं कि मैंने अपना ऑप्टिमाइजर एटम यूज किया था, तो आप इस तरह समझ सकते हैं कि एटम इज अ मॉडिफाइड वर्जन ऑफ ग्रेडियंट डिसेंट, इस तरह आप समझ सकते हैं। और ये एटम कैसे है, ग्रेडियंट डिसेंट कैसा काम, ये सारा आप थ्योरी में इन डेप्थ देख सकते हैं। जी सर, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाउ शुड फ्रेशमैन स्टार्ट विद पाइटॉर्च इफ दे कैन? ओके, एग्जैक्टली जो मैंने आप लोगों को कोर्सेज बताए कि सबसे पहले तो आप फास्ट एआई का कोर्स करें, उसमें पाइटॉर्च एग्जैक्टली यूज नहीं हुई, लेकिन आप कह लो कि पाई टॉर्च के ऊपर एक लाइब्रेरी बिल्ट हुई है, लेकिन वो बहुत इजी है। जब आप वो कर लेंगे, आपको मेनली पाई टॉर्च भी आ जाएगी। और उसके अलावा यूट्यूब पे बेतहाशा ट्यूटोरियल्स भी हैं जहाँ से मैंने खुद भी सीखा था, तो वी कैन जस्ट यूज दोज ट्यूटोरियल्स। आई विल शेयर द लिंक्स एंड रिसोर्सेज विद द एडमिन्स लेटर ऑन, सो आप उनसे भी पूछ सकते हैं। तो ये हो सकता है, YouTube ट्यूटोरियल्स देख सकते हैं आप, और YouTube में आप PyTorch और इजी है, और कोलैब के ऊपर आप फॉरन रन भी कर सकते हैं इवन इफ यू डोंट हैव अ कंप्यूटर और अ गुड GPU, क्योंकि कोलैब गूगल का एक्सटर्नल सर्वर है जिस पे आप सारे काम कर सकते हैं। सर, एक और क्वेश्चन है कि सिंपल करके डिफरेंस बता दें प्लीज न्यूरल नेटवर्क्स और डीप लर्निंग में। अच्छा, बेसिकली डीप लर्निंग एक कॉन्सेप्ट है जो कि यूज या जो कि बिल्ट है न्यूरल नेटवर्क के ऊपर। सो डीप लर्निंग मेनली न्यूरल नेटवर्क ही डीप लर्निंग का मेन कंपोनेंट है। अगर न्यूरल नेटवर्क ही हम निकाल दें तो दिस डीप लर्निंग इज नथिंग। सो बेसिकली न्यूरल नेटवर्क इज द की कंपोनेंट ऑफ डीप लर्निंग। सो न्यूरल नेटवर्क जो था, मैंने जिस तरह बताया कि नेटवर्क है मैट्रिक्स वेट्स कॉन्वोल्यूशन, ये और इस फिनोमेना को या इस डोमेन को डीप लर्निंग कहते हैं। सो आई होप इट विल बी क्लियर। यस सर, एक और क्वेश्चन है कि पाइटॉर्च सिर्फ इमेजेस के लिए है? नो, पाइटॉर्च जिस तरह मैंने आपको कहा कि हर डोमेन के लिए, जो मैंने अभी आपको, अगर मैं दोबारा से स्लाइड्स में मैंने आपको इसकी एप्लीकेशंस बताई थी, कुछ कुछ फेस रिकॉग्निशन, स्पीच रिकॉग्निशन, टेक्स्ट टू स्पीच रिकॉग्निशन, इसको आप हर चीज के लिए यूज कर सकते हैं। लोग इसको ये चैट बॉट्स बनाने के लिए यूज करते हैं, लोग इसको पोज एस्टिमेशन, खाली इमेज क्लासिफिकेशन ही, जो काम आप बाकी फ्रेमवर्क्स में कर सकते हैं पाइटॉर्च भी आपको कर सकते हैं। और जो काम इनडायरेक्टली जो काम आप डीप लर्निंग में कर सकते हैं वो सारा पाइटॉर्च सपोर्ट करता है। जी सर, दैट्स ऑल, अभी और मजीद क्वेश्चंस नहीं है। ठीक हो गया। तो अगर क्वेश्चंस और नहीं है तो वी कैन वेट फॉर वन और टू, सो देन सो लेट्स वेट। सर, एक और क्वेश्चन आ गया है कि जी जी डिफरेंस बिटवीन पाइटॉर्च एंड टेंसर फ्लो, तो काइंडली इसे भी एक्सप्लेन कर अच्छा दें थोड़ा सा। अच्छा, पाइटॉर्च और टेंसर फ्लो में जो मेन डिफरेंस है ना, वो ये है कि जिस तरह मैंने आपकी पाइटॉर्च की आपको बताई कि इसकी मैंने स्पेसिफिकेशंस बताई कि पाइटॉर्च डायनेमिक है, एक एक लाइन फॉरन एग्जीक्यूट हो सकती है, मोर पाइथॉनिक है, आप उसको पाइथॉन की तरह यूज कर सकते हो। जबकि टेंसर फ्लो जो है वो थोड़ी सी आप कह लो कि एडवांस लेवल, या एडवांस लेवल नहीं लेकिन इतनी यूजर फ्रेंडली मुझे नहीं लगती, लेकिन उसकी सपोर्ट बहुत ज्यादा है, गूगल की तरफ से है, उसकी सपोर्ट बहुत ज्यादा है। लेकिन जो मेन फर्क है वो इसकी डायनेमिक एग्जीक्यूशन है पाइटॉर्च में, वहां पर मोस्टली पूरा का पूरा ग्राफ आपको यूज करना होता है, पूरा का पूरा नेटवर्क जब बनेगा नहीं तब कुछ भी रन नहीं होगा। तो वी हैव टू एग्जीक्यूट एज अ होल ग्राफ यूजिंग टेंसर फ्लो। और इसकी अगर आप मजीद, मैंने इसके ऊपर ब्लॉग भी लिखा हुआ है एआई लाउंज के ऊपर, तो आप देख सकते हैं, मैं अगर आपको भी दिखा दूं पाइटॉर्च वर्सेस टेंसर फ्लो, तो आप वहां पर इसकी मजीद रीजंस देख सकते हैं कि कौन सी कब चूज करनी है, किस मामले में क्या चूज करना है, और एट द एंड कमेंट्स फ्रॉम द डिफरेंट मशीन लर्निंग एंड डीप लर्निंग इंजीनियर्स इन द फील्ड। तो ये आप लोग ब्लॉग भी देख सकते हैं, ये मैंने ही लिखा है, तो इंशाल्लाह ताला इट विल बी इंटरेस्टिंग थिंग टू रीड। तो इसमें सारा ये मजीद एक्सप्लेनेशन है, लेकिन मेनली जो मैंने आपको बता दिया कि पाइटॉर्च जो है डायनेमिक एग्जीक्यूशन,
TensorFlow, we have to wait until the whole model or graph has been completed. तो आप उसमें one by one line as such नहीं देख सकते, मतलब कि कर सकते हैं लेकिन वो फिर उसके लिए उतनी ही complexity चाहिए. जी अच्छा, आप इधर ही हैं सर. एक और क्वेश्चन है कि जी जी एक्टिवेशन फंक्शन को डिफाइन कर दें. अच्छा, एक्टिवेशन फंक्शन जिस तरह मैंने पहले बताया था कि वो नॉन लीनियरिटी ऐड करने के लिए, मतलब कि अगर हम देखें एक नेटवर्क में 50 लेयर्स हैं और वो बस मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन ही कर रही हैं, तो मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन इज नथिंग मोर देन अ मल्टीप्लिकेशन. मतलब मैं 2 × 4 करता हूँ, 4 × 2 करता हूँ, मतलब एक और मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करता हूँ, तो इसमें लीनियर ही है सारा. लेकिन जब मैं इसमें नॉन लीनियरिटी लाऊं या कॉम्प्लेक्सिटी लाऊं, तो फिर मैं एक्टिवेशन फंक्शन यूज करता हूँ ताकि वो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर सीख सके. तो मेन रीजन ये है कि हम न्यूरल नेटवर्क में नॉन लीनियरिटी या कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर सीखने की सलाहियत डालने के लिए एक्टिवेशन फंक्शन यूज करते हैं. तो मेन पर्पज इसका ये है. अच्छा, इसके अलावा तो मैं ही क्वेश्चंस पढ़ लूँ, मुझे भी नजर आ रहे हैं, या आप ही बताएंगे? यस श्योर सर. अच्छा सर श्योर, आप बहुत पढ़ने में चक. ठीक हो गया. व्हाट इज एक्टिवेशन फंक्शन? ठीक है. हाउ वी डिसाइड विच फ्रेमवर्क टू चूज, इस पे मेरे ब्लॉग में भी आप देख सकते हैं. लेकिन अगर आप रिसर्च के लिए काम कर रहे हैं या आप अपने मॉडल्स के साथ टेस्टिंग करना चाहती हैं और एक एक चीज, मतलब कि इजीली आप प्रोटोटाइपिंग और डिबगिंग करना चाहती हैं, तो पाइटॉर्च इज अ गुड चॉइस. लेकिन आप इन प्रोडक्शन काम करना चाहती हैं, या मतलब कि आपने एप्लीकेशन बनानी है जो कि आपने रन करनी है और सपोर्ट जिसकी सबसे ज़्यादा अवेलेबल है वो TensorFlow है, तो इन प्रोडक्शन लेवल वी कैन यूज TensorFlow. बट फॉर रिसर्च एंड फॉर एजुकेशनल पर्पजेज एंड फॉर लर्निंग ऑफ दिस कॉन्सेप्ट. लेकिन ये नहीं है कि दोनों चीज़ें सपोर्ट करती हैं, लेकिन एज थोड़ा बहुत है. तो PyTorch फॉर प्रोटोटाइपिंग, टेस्टिंग, रिसर्च, और दूसरी चीज़ जो है प्रोडक्शन मेनली. उसके बाद येस, आई विल शेयर द ब्लॉग एज वेल आफ्टर द प्रेजेंटेशन. और एक्टिवेशन फंक्शन बता दिया था मैंने, और इसके अलावा मैंने कब स्टार्ट की, मैंने जो यार आई स्टार्टेड बेसिकली एट द एंड ऑफ यू कैन से थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर के दरमियान मैंने सीखना स्टार्ट किया. देन आई डिड माई इंटर्नशिप एट सिग्मा लैब, जो कि बाद में फिर मैं टकल में भी इन हो गया, और फिर वहाँ से इसी तरह लर्निंग हुई. अभी मैंने एक मशीन लर्निंग का कोर्स भी लिया था, अभी मैं डीप लर्निंग का कोर्स ले कंप्यूटर विजन का कोर्स ले रहा हूँ, जो भी इसी से रिलेटेड है, और उसके अलावा कोर्सेज ऑनलाइन वगैरह. सो मेनली मुझे तकरीबन आप कह लो कि 2 साल हो गए हैं, अभी मैं फाइनल ईयर में हूँ. ओके, इसका स्कोप का भी कोई लगता है लोग पूछ रहे हैं. स्कोप तो आप लोग नज़र आ ही गया होगा कि कितनी इसकी एप्लीकेशंस हो सकती हैं. यार आप लोग अपना ही काम बना सकते हैं, अपना मॉडल बना सकते हैं, कोई भी एप्लीकेशन आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी डोमेन में. सेल्फ ड्राइविंग कार इसका न्यू सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है, सेल्फ ड्राइविंग कार, और वो अभी आने वाली दुनिया सेल्फ ड्राइविंग कार के बगैर नहीं चलेंगी. तो उसका जो मेन एस्पेक्ट है, एक तो उसकी इलेक्ट्रिकल हुई है इलेक्ट्रिकल, और दूसरा जो उसकी इंटेलिजेंस है वो सारी ये डोमेन कर रही है. तो इट हैज यूज को इन माय ओपिनियन. ओके, सो व्हाट एफआईपी आर यू मेकिंग कंसीडरिंग यू आर फ्रॉम डबली? तो डबली की खुशकिस्मती ये होती है कि वो उनकी मैथ स्ट्रांग होती है. जितनी हम ये मैथ्स में रगड़ा देते हैं, आई डोंट थिंक सो सीएस वगैरह में भी होती है, लेकिन इलेक्ट्रिकल में कोर मैथमेटिक्स हमें ज़्यादा पढ़ाई जाती है. तो मैथमेटिक्स जिस तरह अभी आपने देखा कि न्यूरल नेटवर्क की बैक एंड पे मैथ्स ही है और कुछ नहीं है, तो दैट्स वाई दिस इज़ अ ह्यूज प्लस फॉर द डबली स्टूडेंट्स. और उसके अलावा एक और ह्यूज प्लस ये है कि आपको हार्डवेयर का नॉलेज भी है. हार्डवेयर के साथ आप AI बनाकर पूरा चीज़ बना सकते हो, जबकि AI खाली मतलब कि कोडिंग परस्पेक्टिव से देखें तो फिर वो बंदा जिसको हार्डवेयर या डबली का बैकग्राउंड ना हो, वो उसको प्रोडक्ट
या इसको एज अ कंप्लीट हार्डवेयर की फॉर्म में लाना उसके लिए मुश्किल होगा। स्पेसिफिकली एम्बेडेड सिस्टम्स, हम माइक्रो कंट्रोलर्स, सारी चीज़ें हम अपने लिए इंटेलिजेंट सिस्टम्स बना सकते हैं। इवन हम सेल्फ ड्राइविंग कार्स के प्रोटोटाइप भी इजीली बना सकते हैं, जो कि रनिंग गाड़ी हो, क्योंकि हमें हार्डवेयर का नॉलेज होता है। और मेरा जो FIP है, FIP भी मेरा जी उसी का है, क्या कहते हैं, होल स्लाइड इमेज स्कैनर, जिसमें मेरे पास हार्डवेयर भी है, हम स्कैनर बना रहे हैं, उस स्कैनर से जो रिजल्ट्स आ रहा है, जनरेट हो रहा है डेटा, उस पे AI लग रही है। सो दैट्स अ ह्यूज प्लस इन माय ओपिनियन फॉर EE, बिकॉज दे नो द कॉम्बिनेशन ऑफ हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर एज वेल। सो इन दैट पर्टिकुलर फील्ड दे आर इन एज, बट ओनली इफ जो वो सही तरह पढ़े और सही तरह लर्न करें। तो ये था, उसके अलावा यस वी कैन यूज पाइटॉर्च फॉर NLP एज वेल, हम NLP के लिए भी बना सकते हैं, और NLP जो नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के लिए पाइटॉर्च की बहुत सारी सपोर्ट है। RNNs, रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क, फिर हमारे पास एम्बेडिंग्स होगी, ये सारा कुछ पाइटॉर्च के ऊपर अवेलेबल है। लोग अपने मॉडल्स, अभी रिसेंटली ही मुझे मेरे दोस्त बता रहा था कि जो हर लेटेस्ट रिसर्च है ना, अब ये पाइटॉर्च के ऊपर हो रही है, और इवन हर चीज़ अब इसके ऊपर एप्लीकेबल है। इवन जो ये डीप माइंड और फेसबुक ने पाइटॉर्च को ऑफिशियल लैंग्वेज इंडोर्स कर लिया फॉर डीप लर्निंग। ओके, और कॉन्टैक्ट के लिए यार आप जो है वो मेल मुझे कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह ताला मैं आपको रिप्लाई इन टाइम कर सकता हूँ। तो इसके अलावा कोई और क्वेश्चन? ओके, यू वॉन्ट टू स्टार्ट ऑब्जेक्ट डिटेक्शन यूजिंग YOLO। सो YOLO भी बहुत ईजी है, मेनली YOLO को जो अगर ईजीली चलाना है ना, तो पाइटॉर्च की बजाय इसको YOLO का जो अपना डार्क नेट फ्रेमवर्क है, आप उस पर चला सकते हो। उसकी GitHub पे प्रोफाइल है, आई कैन जस्ट शेयर द GitHub लिंक एज वेल, तो हम देख सकते हैं YOLO डार्क नेट GitHub। तो आप यहाँ से पूरा का पूरा YOLO भी चला सकते हैं, और YOLO को आप सही तरह ट्रेन भी कर सकते हैं। तो ये अगर आप इसको ज़रा आप क्या कहते हैं सही तरह फॉलो करें, तो इट विल बी वेरी इजी फॉर यू टू लर्न हाउ टू यूज़ कस्टम डिटेक्शन मॉडल। मेरे FIP में भी ये कस्टम मॉडल यूज़ हुए थे, तो मैंने भी यही YOLO रन किया था, तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए थे कम ही ट्रेनिंग के लिए। तो ये जो है लिंक, आई विल शेयर, इसके साथ सारे स्टेप्स लिखे हैं दैट हाउ कैन वन प्रोसीड फॉर रनिंग दिस YOLO। सो यहाँ पर ये डार्कनेट ये मैंने आपके साथ शेयर किया है, सो यू कैन जस्ट यूज दिस टू स्टार्ट विद YOLO। सो अदर देन दैट, इज ओपन CV बेटर फॉर कंप्यूटर विजन? यार ओपन CV जो है, आप कह लो कि विजन से जितनी भी जो क्लासिकल विजन, कंप्यूटर विजन और जितने भी हेल्पर फंक्शंस हैं, वो सारे के सारे ओपन CV के अंदर पड़े हुए हैं। तो ओपन CV में आप कोई भी फंक्शन हो, बहुत हेल्पफुल है। लेकिन मेनली मतलब कि ओपन CV में एक उनकी, आप कह लो कि एक मॉड्यूल है DNN का, डीप न्यूरल नेटवर्क का। तो वो डीप न्यूरल नेटवर्क का जो मॉड्यूल है, उसके अंदर वो डीप न्यूरल नेटवर्क को भी सपोर्ट करता है। तो मतलब कंपेरिजन बहुत बेटर है कंप्यूटर विजन के लिए, लेकिन इसका किसी और साथ कंपैरिजन उस लिहाज से बनता नहीं है, क्योंकि कंप्यूटर ओपन CV अपनी ही एक उसका स्टैंडर्ड है, जो कि बाकी उस डोमेन में किसी और का नहीं है। हाँ, जिस तरह अली रजा ने लिखा है कि 2500 प्लस एल्गोरिथम्स और हर चीज आप इसमें यूज कर सकते हैं। जी, और मजे की बात, ओपन CV C++ में भी है, और ओपन CV जो है वो पाइथन में भी है। तो आप उसके जो आइडियाज हैं और उसके जो चीजें हैं, वो C++ में भी एग्जैक्टली उसी तरीके से यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा हाँ एग्जैक्टली, तो आप लोग सारा कुछ कर सकते हैं, और आई विल स्ट्रॉन्गली सजेस्ट कि जो मैंने आप लोगों को की पॉइंट्स बताए, आप उनको सही तरीके से कोशिश करें, और इंशाल्लाह ताला यू कैन डू वंडर्स इफ यू वांट टू। अदर देन डैट,
Yeah, I really don't know about that question. Mechanical engineering is another different domain. So, but there can be applications of AI in mechanical engineering, or you can say in this domain as well. So application तो मजे की बात इसकी हर जगह पे है, मेडिकल इमेजिंग हर चीज के अंदर. तो इट्स अ वेरी वास्ट फील्ड एंड यू कैन इंटीग्रेट इट एवरीवेयर यू वांट. इसके अलावा AI बेस्ड इंजन बना सकते हैं, हाँ जरूर. अच्छा, वाई इज लिनक्स प्रेफर्ड ओवर मैक? यार ऑनेस्टली मुझे मैक का इतना पता नहीं है, ना ही मैंने कभी यूज़ किया है, तो मुझे इन इसके कंपैरिजन का नहीं पता. लेकिन लिनक्स का अपना जो वो है, क्या कहते हैं, फ़ायदे, वो मैं आपको बता दिए हैं कि आप इसमें इजी प्रोग्रामिंग, हर चीज़ की सपोर्ट, इजी टू यूज़, मतलब इसमें सेटिंग कॉन्फ़िगरेशन बहुत इजी है, और भी बहुत सारे फ़ायदे होंगे. तो मेनली मैं तो इसको जब भी ये ऑन करता हूँ इसी पर्पज़ के लिए करता हूँ कि मैं अपनी एप्लीकेशन या FIP का काम हो वो मैं इसके लिए करूँ. हाँ, और जिस तरह इन्होंने कहा कि लिनक्स ओपन सोर्स है, हर चीज़ आप इसमें खुद कर सकते हैं. पता नहीं ये कौन है, खटक 2.0. नो प्रॉब्लम यार. तो ये तो हमने खाली इमेज क्लासिफिकेशन देखी, इसके अलावा हर तरह की हम चीज़ें कर सकते हैं. एनी अदर क्वेश्चंस? आई होप ये आप सबको क्लियर हो गया होगा, और इंशाल्लाह यू कैन जस्ट स्टार्ट इट फ्रॉम योर ऑन. और आई थिंक दैट विल बी अ प्रोडक्टिव प्रेजेंटेशन फॉर ऑल ऑफ यू. थैंक यू सो मच सर, आपने इतना टाइम दिया और सारी नो चैट्स प्रॉब्लम, के आंसर्स भी दिए, थैंक यू सो मच। नो नो प्रॉब्लम. और फाइनल नोट बस यही है कि अगर किसी ने कनेक्ट होना हो या किसी का कोई क्वेश्चन हो, तो ही कैन कम टू मी ऑल द टाइम वेन एवर दे वॉन्ट. और तीसरी के अभी आप लोग के पास टाइम है, इसको ज़ाया ना करें, और जितना हो सके आप लोग यूज़फुल करें, आप यूज़फुल बनाएं अपने टाइम को और अपनी फील्ड को देखने के हमने कहाँ जाना है. और नो काइंडली प्लीज सब जी फीडबैक फॉर्म्स फिल कर दें तो ताकि सर्टिफिकेट्स हम दे सकें अटेंडीज को। ठीक है, थैंक यू सो मच। सो इज इट एंड ऑफ दिस क्वेश्चन?